गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, अ वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू. इट्स अ रिक्वेस्ट टू ऑल ऑफ यू, प्लीज स्विच ऑफ द माइक, ओके, बिकॉज रिकॉर्डिंग इज गोइंग ऑन एंड इफ देयर इफ योर माइक्स इज ऑन देन द रिकॉर्डिंग विल बी नॉट क्लियर, देन यू विल गेट प्रॉब्लम. ओके स्टूडेंट्स, हुज माइक इज ऑन, प्लीज स्विच ऑफ योर माइक, प्लीज स्विच ऑफ योर माइक. In my previous class, I have already discussed about T.S. Eliot's biography and as well as the difference between the difference between the Victorian and the modern age. Why the modern? Please switch off your mic. Whose mic is on? Please switch off your mic. And I have already discussed how the poetry of the modern age is different from the poetry of the Victorian age. It is already explained that why the writers of the modern age was compelled to write in such a manner. So today we are going to deal with T.S. Eliot's the magnum opus of T.S. Eliot, that is A Wasteland. Okay, The Wasteland has been written by T.S. Eliot in the year The Wasteland has been not written, it's published. 1 minute. Okay. Is screen is visible to everybody? Yes, ma'am. Okay, so The Wasteland was published by T.S. Eliot in the year 1922. We all know that 1922 was a great year for T.S. Eliot because in this year The Wasteland was published. The title which we have, the Wasteland, actually earlier the title was He Do the Bliss in the Different Voices, is taken from the Charles Dickens, Our Mutual Friend. Okay, earlier jo hai matlab pehle Wasteland ka jo title Wasteland nahi tha, ye title kya tha, He Do the Bliss in Different Voices tha. This question is very important. Aur ye jo title wo liya gaya tha, it's taken from the Our Mutual Friends, Charles Dickens. Phir baad mein he has changed the title and make it The Wasteland. Okay, one thing that is very important, that in October it was published in Criterion. Criterion was a great magazine which is very much famous for publishing a difficult work of the modern age. So it was in let me admit. So okay, so it was firstly published in the month of October. It was published in Criterion, and Criterion was very famous for presenting or for publishing the difficult work of the 20th century. And in the same year, in November it was published in America. So this question has many times asked that Wasteland was published in Criterion in US, and where it was published in America. So this question is very important. So it was published in America in the Dial. So ye kahan publish hua tha, the Dial mein publish hua tha, United States of America mein. So this question is very important. Ezra Pound, who is considered as the poetic guru, Ezra Pound jo the unke poetic guru the, and he has used the work, ek word unhone use kiya hai uske liye, Il Meligro Febbro, theek hai, Il Meligro Febbro, jiska मतलब होता है द बेटर क्राफ्टमैन. ठीक है, तो उन्होंने उसको क्या कहा, ही हैज सेड हिम द बेटर क्राफ्टमैन, एंड वन थिंग दैट ही इज द पोएटिक गुरु ऑफ टी एस एलियट. द पोएम रिप्रेजेंट्स द मॉडर्न
The Wasteland is a poem that represents the modern world. The Wasteland is a beautiful example of pastiche. Pastiche is a term है जो कि use किया जाता है modern poetry के लिए. Okay, तो ये इसका क्या meaning होता है ये भी मैंने लिखा है. The post-modern term where the material is collected from the various sources and put together. तो इनको pastiche भी कहा जाता है और ये pastiche इसलिए कहा गया है इनको क्योंकि if you see the Wasteland, it is a mixture of a different things. इसमें बहुत सारे languages का the Iliad has used 5 languages उन्होंने use किया है different जो है references वो more than 1000 references को use किया गया है 35 allusions use किया गया है so this is called the pastiche. Pastiche जो है that is a modern term and which is used for the work where we join many different things को हम join करते हैं different techniques को और को join करते हैं that is called pastiche. ओके सो ये टर्म याद रखना कि व्हाट इज पैस्टिज. टीएस एलियट इज अ ग्रेट प्ले पोएट राइट क्रिटिक एसेस्ट पब्लिशर एंड आल्सो द 20th सेंचुरी रेनासा मैन एज द फिलिप सिडनी वाज द रेनासा मैन ऑफ द एलिजाबेथन एज. आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन दिस क्वेश्चन हु इज द रेनासा मैन ऑफ एलिजाबेथन एज वाज आस्क्ड इन मेनी टाइम इन नेट एग्जामिनेशन कि हु इज द रेनासा मैन ऑफ द एलिजाबेथन एज. सो Philip Sidney was a Renaissance man of Elizabethan age. Likewise, that T.S. Eliot is a Renaissance man of the 20th century. Am I audible to every students? Yes, ma'am. Yes, ma'am. He classified himself. उन्होंने अपने बारे में खुद ही कहा. He has classified himself. It's a line of T.S. Eliot. I am classicist in literature because he was a great praiser of the classicist literature. He was highly influenced by all the classical writers, Ovid, Dante, Homer, Virgil. So he calls him a classicist in literature, Roman Catholic in religion. He calls him a Roman Catholic and a great royalist in politics. So royalist was a party and he is a supporter of the royalist. So he calls himself that I am a classicist in literature, Roman Catholic in religion and great royalist in politics. Okay. He was born in a family of utilitarian minister. Utilitarian is a word, it is an adjective and it is used for to help, for good family. Okay, so he belongs to a very good and a rich family. And one thing that is very important about him, that his father was a businessman and his mother was a one of the most learned women of her time, and she was a poet, she was a social worker, she has written many poetry and a biography. She was a lady who has written the biography of his own father-in-law, and Eliot was very much influenced by his parents. Okay, they are very rich and they belongs to the utilitarian family. Okay, and he was the most loved child of their parents. Why he was loved? Because he was suffering from hernia. और पता है कि जब कोई बच्चा जो बीमार रहता है तो parents का attraction उसकी तरफ ज़्यादा हो जाता है. Okay, so he was suffering from hernia. His influence was his own Catholic nurse. His father has arranged for him at the time of hernia. उनके life में जो है this question has asked many times कि उनके life में सबसे पहला influence who was the first who influenced lady T.S. Eliot. So उनका जो पहला influence पड़ा था that is his own nurse. जो कि nurse उनको when he was suffering from hernia उनके father ने arrange किया था किसको एक nurse को हार्निया के टाइम में जो सफर कर रहे थे उस टाइम में उनके फादर ने एक नर्स को अरेंज किया था रखा था उनके लिए. सो ही वाज वेरी मच इन्फ्लुएंस उनके लाइफ पे बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस पड़ा. जो पहला इन्फ्लुएंस पड़ा है उनके लाइफ पे दैट इज द नर्स दैट एंड शी वाज अ कैथोलिक. ओके ये स्लाइड लास्ट स्लाइड वाज क्लियर टू एवरीबॉडी. मैंने सब अपने लैंग्वेज में लिखा है ठीक है. इसमें कुछ भी हो सकता है मतलब जो सब मैंने पढ़ के अपने लैंग्वेज में लिखा है सो यू कैन इजीली अंडरस्टैंड इट. ओके 1921 जो है दैट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट ईयर इन हिज लाइफ बिकॉज ही वाज सफरिंग फ्रॉम द नर्वस ब्रेकडाउन बिकॉज अब नर्वस ब्रेकडाउन क्यों हुआ था कि उनकी जो वाइफ थी जो फर्स्ट वाइफ जो उनकी थी विवेन हु वाज अ बैलेट डांसर दैट शी वाज सफरिंग फ्रॉम सम साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम एंड हर मैरिज वॉज नॉट अ हैप्पी मैन सो वॉज नॉट अ हैप्पी वन. तो उन्होंने क्या हुआ उनकी वाइफ जो है जिसकी वजह से वो क्या हुए थे बहुत परेशान हो गए थे
थे और वो ही वॉज ऑल्सो गेट इन अ नर्वस ब्रेकडाउन हो गया, तो उनका खुद का जो है मतलब साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट चलने लगा था। तो इस टाइम में ही बोला जाता है कि ये भी एक बहुत इम्पॉर्टेंट रीजन माना जाता है टू कंस्ट्रक्ट अ सच अ ग्रेट वर्क, टू कंपोज सच अ ग्रेट वर्क, कि उनका जो है अपनी वाइफ की वजह से जो है नर्वस ब्रेक डाउन हुआ था बिकॉज हर वाइफ वॉज सफरिंग फ्रॉम सम साइकोलॉजिक साइकाट्रिक डिजीज हुआ था उनको, और जो है फिर बाद में जो है शी डाइड, वो मर गई थी फॉर टेकिंग द ओवरडोज, और फिर बाद में जो है ही डिड हिज सेकेंड मैरिज विथ हिज सेक्रेटरी, से उन्होंने दूसरी शादी की थी। ओके, एट दिस टाइम 1921 में ही उन्होंने क्या किया था, जो ही हैज ऑलरेडी कम मतलब जो मैन्यूस्क्रिप्ट था, ही हैज ऑलरेडी क्रिएटेड द मैन्यूस्क्रिप्ट, एंड उसमें जो है उन्होंने किसको दिया था, इजरा पाउंड, हु इज अ पोएटिक गुरु, उन्होंने उसको वो ड्राफ्ट किया था, और वो जो बिफोर पब्लिकेशन जो आज हमारे पास जो है 433 लाइन्स की जो पोएम है, वो अर्लियर इट वॉज अ वेरी बिग, काफ़ी बड़ी थी, तो जो एडिटिंग का काम किया था दैट इज द इजरा पाउंड। सो ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा जाता है कि हु इज द एडिटर ऑफ द टीएस एलियट, तो यू विल राइट द इजरा पाउंड, के इजरा पाउंड ने क्या किया था, ही हैज डन द एडिटिंग ऑफ द वेस्टलैंड, ठीक है। उसके बाद इन लाइन्स का भी कभी कभी पूछता है कि हाउ मेनी लाइन्स जो है इट हैज अ 433 लाइन्स है, ठीक है, लेकिन अगर हम लास्ट लाइन शांति को अगर हम इंक्लूड करते हैं तो इट हैज 434 लाइन्स। एलियट को बहुत पहले से ही पता था कि टीएस ये जो वेस्टलैंड है इट्स अ वेरी डिफिकल्ट पोयम एंड पीपल विल गेट अ लॉट्स ऑफ डिफिकल्टी इन अंडरस्टैंडिंग, इसीलिए जो है इस पोयम में उन्होंने फुट नोट्स भी लिखे हैं। क्लियर हुआ? इस पोयम के बारे में एटकिंस जो कि बहुत ही ग्रेट राइटर ग्रेट क्रिटिक हैं, उन्होंने कहा है कि द वेस्टलैंड इज अ एलूसिव कॉम्पैक्ट, इसको जो है एलूसिव कॉम्पैक्ट कहा जाता है, एंड चार्टर ब्रिटेन है कॉल हिम द मोनालिसा ऑफ इंग्लिश लिटरेचर, इनको मोनालिसा ऑफ इंग्लिश कहा गया, और ही हैज गिवन द रीजन के जो मोनालिसा की जो पेंटिंग है इट्स अ वेरी ब्यूटिफुल एंड इट्स वेरी डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड, इट्स अ वेरी मिस्टीरियस, स्टिल देयर इज अ क्वेश्चन दैट व्हाई शी इज लाफिंग एंड स्टिल वी डिडंट गेट द आंसर। वो ठीक उसी तरीके से जो उन वेस्टलैंड जो है इट्स अ वेरी डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड, जब ये पब्लिश हुई थी 1922 में, टी एस एलियट वॉज हाईली क्रिटिस by the critic of his time that what rubbish he has written, लगता है कुछ पाँच छः चीज़ों को जो है पाँच छः लैंग्वेजेस को पाँच छः चीज़ों को मिला करके जो है कुछ लिख दिया गया है, उसको पोएट्री कहा जा रहा है। बट जो उस वक्त के जो ग्रेट क्रिटिक थे जिनका नाम एफ आर लुविस था, वो सामने आए और उन्होंने कहा नो, उन्होंने उस पोएट्री को पढ़ा एंड ही हैज सेड दैट इट इज़ वन ऑफ द फाइनेस्ट पोएट्री ऑफ द 20th सेंचुरी, उन्होंने कहा कि ये बहुत अच्छी पोएट्री है एंड उन्होंने उसको प्रेस किया, और उसके बाद एफ आर लुविस के प्रेस करने के बाद लोग जो है उसको पढ़ने लगे और उसको रिकॉग्नाइज करने लगे, एंड फाइनली इट इज कंसीडर एज द मैग्नम ओपस ऑफ द 20th सेंचुरी इंग्लिश लिटरेचर। इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स अब जो वेस्टलैंड में क्या है, द सेंटर वर्क इन द मॉडर्न पोएट्री की ये सबसे मतलब मॉडर्न एज की सबसे अच्छी पोएट्री मानी जाती है। एलियट डिसइल्यूजनमेंट विद द नॉर्मल एंड द स्पिरिचुअल डिके इन द पोस्ट वर्ल्ड वॉर इंग्लैंड, एज वी नो के जो ये पोएट्री कब लिखी गई थी, 1922 में लिखी गई थी, ओके, एंड वेन द वर्ल्ड वॉर एंड कब हुआ था, 1940 में स्टार्ट हुआ था और 1918 में जो है वो एंड हो गया था, तो this world war, the influence of that world war has impacted a lot to write such a poetry. Fast तो नहीं हो रहा है ना, ठीक है ना, या फिर थोड़ा और स्लो पढ़ाओ? ठीक है तो जो पोएट 1914 में जो है वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हुआ था, उसके पहले इंडस्ट्रियलाइजेशन था, उसके बाद जो पॉल्यूशंस हो रहे थे और जो है लोगों का उससे पहले जो तुम अगर देखोगे कि ये स्टार्टिंग जो हो गया था, जैसे एज आई हैव ऑलरेडी टोल्ड इन विक्टोरियन एज, के विक्टोरियन एज में ही स्टार्ट हो गया था इंडस्ट्रियलाइजेशन, द बैड इम्पैक्ट ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन हैज ऑलरेडी स्टार्टेड इन द विक्टोरियन एज, वो ऑलरेडी विक्टोरियन एज में स्टार्ट हो चुका था, और जो पॉल्यूशंस भी जो है वो पॉल्यूशन शुरू हो गया था, बहुत ज़्यादा जो विंड था वो बहुत ही ज़्यादा पॉइजनस हो चुका था, तो ये सारी चीज़ें। उसके बाद जो है पहले के जो राइटर्स को देखोगे दे आर स्पिरिचुअली वेरी स्ट्रॉन्ग, लोग जो थे बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअली स्ट्रॉन्ग थे और दे हैव अ सेंस ऑफ ह्यूमैनिटी, तो ये सारी चीज़ें लोगों के अंदर थी, बट जस्ट लास्ट ऑफ द विक्टोरियन आते आते एंड इवन
जो है मॉडर्न पोइट मॉडर्न टाइम आते आते जो है, इसीलिए वर्जीनिया उल्फ ने कहा है कि इन 1901 द ह्यूमन कैरेक्टर हैज़ चेंज। ह्यूमन कैरेक्टर हैज़ चेंज मीन्स कि जो जो थिंकिंग है लोगों की वो क्या हो गई थी, पूरी तरीके से चेंज हो गई थी। दे बिकम मटेरियलिस्टिक, जो ह्यूमैनिटी था वो कहीं कहीं खत्म था। अर्लियर देयर वॉज अ वी कॉन्सेप्ट, अभी वी का कॉन्सेप्ट था पहले, मतलब हम, लेकिन उसके बाद जो है 1901 के बाद, इवन हम बोल सकते हैं कि इसकी स्टार्ट जो है वो लास्ट ऑफ द 19th विक्टोरियन से ही शुरू हो गई थी। लोगों के अंदर आई कॉन्सेप्ट आ गया था, लोग जो है वो क्या हो गए थे, देयर वॉज मोर, वन मिनट, समवन इज वेटिंग, जो है जो वी कॉन्सेप्ट था दैट वाज टोटली फिनिश्ड, खत्म हो चुका था। एंड पीपल वाज वेरी बिकम इंडिविजुअल हो गए थे, सेल्फ सेंटर्ड हो गए थे, स्पिरिचुअलिटी कहीं खत्म हो गया था, फैमिली लाइफ कहीं पे खत्म हो गया था, द इंटरनल हैप्पीनेस हैज लॉस्ट समवेयर। तो इस चीज को जो है कंस्ट्रक्ट करने की कोशिश की है T.S. Eliot ने वेस्टलैंड में। जब तुम उनका बरील ऑफ डेथ पढ़ोगे तो उसमें यू विल अंडरस्टैंड कि लोग जो है बार बार, देयर इज अ कंपैरिजन, देयर इज अ लेडी हुज नेम इज अ मैरी, वो पास्ट में जाती है, बैक में जाती है, एंड शी रिमेंबर द डेज द हैप एंड शी रिमेंबर द हैप्पीएस्ट मोमेंट हैव जो विच शी हैज स्पेंड बिफोर वर्ल्ड वॉर। और उसके बाद देन शी, और उस वक्त वो बहुत हैप्पी रहती है, देन ऑल ऑफ अ सडन वो क्या करती है, शी कम बैक इन हर प्रेजेंट, और वो प्रेजेंट में आती है, वो दुखी हो जाती है प्रेजेंट सिचुएशन की वजह से, क्योंकि पहले की सिचुएशन में और अभी में जो है बहुत ही ज़्यादा चेंज हो चुका। देर इज़ अ यू चेंज अकर बिकॉज ऑफ द वर्ल्ड वॉर, इंडस्ट्रियलाइजेशन एंड पॉल्यूशन इन द कैरेक्टर एंड द मेंटेलिटी ऑफ द मॉडर्न पीपल। सो इस चीज़ को बहुत ही ब्यूटीफुली पोस्ट वॉर मॉडर्निज्म को जो है बहुत ही अच्छे से T.S. Eliot ने कंस्ट्रक्ट करने की कोशिश की है द वेस्टलैंड में। अब सोर्सेज, जैसा मैंने बोला है कि जो है लोगों ने, क्रिटिक्स ने कहा था कि कुछ चार पांच चीज़ों को मिला करके एक चीज़ बना दी गई उसको पोएट्री, तो इसमें जो है ये डिफ़िकल्ट क्यों हो जाता है, क्योंकि इसके जो सोर्सेज हैं, मतलब एलियट ने अपने लाइफ में जो कुछ भी पढ़ा था सिंस हर चाइल्डहुड, जितनी भी चीज़ों का इन्फ्लुएंस उनके लाइफ में पड़ा था, इवन उनके फैमिली का, वाइफ का भी, जो फर्स्ट वाइफ विवेन थी उसका भी जो इन्फ्लुएंस उनके ऊपर पड़ा था, वो सबको उन्होंने क्या किया है, ही हैज़ यूज्ड इन वेस्टलैंड। अब सोर्सेज देखो, ही टेक्स द मटेरियल फ्रॉम न्यूज़पेपर से, उन्होंने न्यूज़पेपर क्लिप से मटेरियल लिया है, नर्सरी राइम, ये क्वेश्चन नेट में पूछा गया है, लंडन, हु यूज द टर्म, किसने जो है, हु हैज़ यूज द नर्सरी राइम्स, लंडन ब्रिज इज फॉलिंग डाउन, तो द आंसर विल बी T.S. Eliot, T.S. Eliot हैज़ यूज नर्सरी राइम द लंडन ब्रिज इज फॉलिंग डाउन इन वेस्टलैंड, म्यूजिक्स लिरिक्स एंड 35 बिग एलुजन्स, एलुजन्स का मतलब होता है जो रेफरेंस है, जैसे जो है एलुजन पहला पोएम स्टार्ट ही होता है विद द एलुजन ऑफ द चौसर, द चौसर ने कहा था कि अप्रैल इज द बेस्ट मंथ, इट इज बिकॉज इट स्प्रिंग्स आते हैं उसमें, तो इट इज़ द बेस्ट मंथ, लेकिन उनको उसी लाइन्स को जो है Eliot हैज चेंज एंड ही हैज सेज दैट अप्रैल इज द क्रूएलेस्ट मंथ, तो दैट इज कॉल्ड द एलुजन, T.S. Eliot हैज यूज 35 बिग एलुजन्स, बाइबल का बहुत ही ज़्यादा रेफरेंसेज मिला है, ठीक है। उसके बाद हिंदू की जो उपनिषदा है जिसमें शांति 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 एंड द जो वर्ड यूज किया गया है, इट इज फ्रॉम द उपनिषदा, दाता धर्म एंड दम्भता, सो दीज आर द वर्ड्स दैट इज यूज फ्रॉम द उपनिषदा। बुद्धा का जो फायर सर्मन है वहां से जो है उन्होंने मटेरियल्स लिए हैं। उसके बाद कोटेशंस उन्होंने कोट किए हैं, लाइन्स फ्रॉम द ओविड, दो बार हो गया, ओविड, चौसर, शेक्सपियर की उन्होंने बहुत सारे वर्क्स को कोट किया है, लाइंस को कोट किया है उन्होंने, कल हाँ, शेक्सपियर के जो जितने भी ग्रेट ट्रेजेडी, जो फोर ग्रेट ट्रेजेडी है उसको उन्होंने यूज़ किया है, एक्सेप्ट किंग लियर। ये क्वेश्चन पूछा गया था नेट में कि विच अमंग ग्रेट ट्रेजेडी इज नॉट यूज बाय T.S. Eliot इन द वेस्टलैंड, तो द आंसर विल बी किंग लियर। बाकी चारों को, तीनों को यूज़ किया है उन्होंने, बट किंग लियर को यूज़ नहीं किया। ही हैज़ यूज स्पेंसर का जो फेरी क्यून है वहाँ से उन्होंने कैरेक्टर को उठाया है। गैलाहा, गैलाहा इज अ कैरेक्टर ऑफ राउंड टेबल, अब तुम लोगों ने पढ़ा
होगा कि फेरी क्वीन ने राउंड टेबल की बात की है, तो वहां से उन्होंने मटेरियल उठाया है, वेबस्टर से उठाया है, दांते से बहुत सारे कोट्स किए हैं उन्होंने, और वर्जिन कीट्स स्पेंसर्स किड जो कि किड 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 ही वॉज अ राइटर, ये बेसिकली जाने जाते हैं जो स्पैनिश ट्रेजेडी के लिए जाने जाते हैं, ठीक है, जिनकी ट्रेजेडी में बहुत ही ज़्यादा, वेबस्टर और जो है इस किड, ये बोथ जो है स्पैनिश ट्रेजेडी के लिए जाने जाते हैं। तो ये बहुत सारे जो है रेफरेंसेस यूज़ किए, इसीलिए ये पोएट्री जो है बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाती है, ठीक है। वर्ल्ड वॉर इंडस्ट्री, एज आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन द वर्ल्ड वॉर इंडस्ट्रियलाइजेशन पॉल्यूशन ग्लोबलाइजेशन प्लेज अ वाइटल रोल इन मेकिंग आवर वर्ल्ड वेस्ट, दीज प्रॉब्लम्स ऑफ द वेस्टलैंड हेल्प्स एलियट इन क्रिएटिंग हिज मास्टरपीस द वेस्टलैंड। तो ये जो चीज़ें थी इसने भी हेल्प किया टू कंस्ट्रक्ट और टू क्रिएट अ ग्रेट वर्क लाइक वेस्टलैंड। दिस स्लाइड इज क्लियर अप टू नाउ, कुछ भी दिक्कत नहीं है, पूरा बैकग्राउंड समझ में आ रहा है मैम? yes, यस यस मैम, वो मैग्नम ओपस करके क्या बोला गया आपने? मैग्नम ओपस, मैग्नम ओपस नहीं होता, मैग्नम ओपस इज अ वर्ड दैट इज यूज अगर किसी का बहुत ही बड़ा वर्क है, जैसे ये टर्म उसके लिए यूज किया था जो कोई कोई किसी का बहुत बड़ा वर्क है, जैसे अगर हम बोलते हैं कि पैराडाइज लॉस्ट इज अ मैग्नम ओपस ऑफ जॉन मिल्टन, हाँ, जैसे अगर हम बोलते हैं कि लॉरेंस का जो है रेनबो दैट इज अ मैग्नम ओपस, किसी भी राइटर का कोई अगर कोई बहुत बड़ा वर्क है जिसके लिए वो जाना जाता है, जिसके लिए उसका ग्रेटनेस जाना जाता है, तो दैट इज कॉल्ड द मैग्नम ओपस। क्लियर हुआ सबको? यस यस। अच्छा ये, हाँ यस मैम, नर्सरी राइम क्या होता है? नर्सरी राइम जैसे ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार दैट इज नर्सरी राइम, जैसे जो है लंदन ब्रिज इज फॉलिंग डाउन, तो उन्होंने मतलब बोला ना कि जिंदगी में जो भी पढ़ा था ना उन्होंने सब इसमें डाल दिया। तो ये क्वेश्चन नेट में पूछा गया था कि हु हैज यूज द नर्सरी राइम्स लंदन ब्रिज इज फॉलिंग डाउन, ये नेट का क्वेश्चन था, इसीलिए मैंने उस दिन व्हाट्सएप पे भी डाला था। तो यू शुड कीप इन माइंड कि नर्सरी राइम्स को ये जितने भी सोर्सेज बताए हैं ना, सोर्सेज याद रखना कि कहाँ कहाँ से उन्होंने सोर्सेज लिए हैं, कैरेक्टर्स पे बहुत फोकस याद रखना, क्योंकि कैरेक्टर से क्वेश्चन आते ही आते हैं, सिचुएशन से भी। और ये क्या है, दैट इज़ अ वेरी गुड एग्जाम्पल ऑफ इनजेम्ब्रिया, इनजेम्ब्रिया का बहुत ही बड़ा एग्जाम्पल है, क्योंकि इसमें तुमको पता ही नहीं चलेगा कि कब एक कैरेक्टर चेंज होकर के दूसरा कैरेक्टर आ गया, कब जो है मतलब जो स्पीकर है वो जो नरेटर है वो पहले जो है सो एलियट था, फिर वो टायरेसियस हो गया, कभी लड़की हो जाती है, मतलब तुम नरेटर के बारे में भी नहीं समझ पाओ कि अभी कोई और बोल रहा था और फिर कोई और बोलने लगता है, कभी जो है हम पास्ट में चले जाते हैं, कभी हम प्रेजेंट में चले जाते हैं। तो इन सब चीज़ों की वजह से जो है वो पोएट्री बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट बना दिया है, ठीक है। इसीलिए तो मैंने बोला ना कि एलियट को इस बात का अंदाज़ा था कि जो है पोएट्री बहुत डिफिकल्ट होने वाली है, लोगों को नहीं समझ में आएगी, इसीलिए उन्होंने जो है क्या किया है कि इसमें फुट नोट डाले हैं ताकि थोड़ा जो है हेल्प हो लोगों को समझने में। क्लियर हुआ? When the poem was published, it was highly criticized by the critic, but F.R. Lewis understand this poem and highly praised this poem first time. First time जो है इसको recognize किया था, F.R. Lewis ने recognize किया था. The poem is rich in references, allusion, बट ऑल आर disorganized. Disorganized इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि इसके जो पांच पार्ट है ना वो सब बहुत ही ज़्यादा disorganized हैं, इस तरीके से इसको और मतलब जो उसका ऑर्गेनाइजेशन है ना वो बहुत ही ज़्यादा disorganized है। मैंने बताया ना अभी कि कब क्या चेंज हो जाएगा, मतलब कुछ भी सिक्वेंस में नहीं। और ये क्यों किया गया है, क्योंकि जो मॉडर्न वर्ल्ड है दैट इज इट्स सेल्फ एब्रप्ट, तुमको पता नहीं अभी क्या हो जाएगा तुम्हारे लाइफ में, यू डोंट अंडरस्टैंड। किसी ने सोचा था कि जो है न्यूक्लियर बम डाल दिया जाएगा? किसी ने सोचा था कि जो है इतनी बड़ी वर्ल्ड वार हो जाएगा, इतने लोग मर जाएंगे? तो इस एब्रप्टनेस को दिखाने के लिए भी जो है ना डिसइल्यूजनमेंट, मतलब जो इस डिसऑर्गेनाइजेशन को यूज़ किया गया है कि मतलब जो मॉडर्न वर्ल्ड है उसका एग्जाम, मतलब ये जो पोएट्री है वेस्टलैंड उसको अगर तुम पढ़ लो ना, कल मैं पढ़ रही थी तो मुझे ये रियलाइज हुआ कि मतलब ये कुछ नहीं है, दैट इज द ट्रू पिक्चर ऑफ मॉडर्न एज। इस तरीके उन्होंने बताया है कि कैसे हम लोग का लाइफ मोनोटोनस हो गया, सुबह उठने का, ऑफिस जाने का, वहाँ से आने का, सो जाने का,
कोई कम्युनिकेशन नहीं, हस्बैंड वाइफ का कोई कम्युनिकेशन नहीं, पेरेंट्स का कोई कम्युनिकेशन नहीं. 9 बजने को जो है उसने क्या बोला है कि डेड अलार्म होने लगता है. 9 बजे, अरे भाई टाइम हो गया ऑफिस का, चलो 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 जल्दी जल्दी ऑफिस जाना. तो कैसे लाइफ मोनोटोनस हो गया है, बस कुछ नहीं है. मतलब वेस्टलैंड इज अ ट्रू पिक्चर ऑफ द मॉडर्न सोसाइटी. तुम उसको पढ़ोगे तो समझ में आ जाएगा कि मॉडर्न टाइम में लोग कितने खोखले हो गए. वी डोंट हैव अ टाइम फॉर पेरेंट्स, वी डोंट हैव अ टाइम फॉर ह्यूमैनिटी. हम जब रोड पे निकलते हैं हम सोचते हैं 2 रुपया किसी को क्यों दें, हम वो पैसा हम अपने पर, हम किसी को कुछ देना नहीं चाहते, किसी का कुछ हेल्प नहीं करना चाहते, हम इतने ज़्यादा सेल्फ सेंटर्ड हो गए. सो दीज थिंग्स आर एक्सप्लेन्ड इन वेस्टलैंड. तो इसीलिए जो है द पोएम इज रिच इन रेफरेंसेस एलूजन्स बट ऑल आर डिसऑर्गेनाइज्ड है. ठीक है, इसीलिए एफ आर लिविस ने इसके बारे में कहा है कि कॉल द वेस्ट लैंड अ रिच डिसऑर्गेनाइजेशन. इसको कहा गया है डिसऑर्गेनाइजेशन, कहा है और किसने कहा है, दैट इज एफ आर लिविस ने कहा है. द पोएम इज डिवाइडेड इन टू 5 sections, ऑल आर कम्प्लीट इन इट सेल्फ, देर इज नो कनेक्शन बिटवीन वन पार्ट. ये पोएम को जो है 5 parts में डिवाइड किया गया और सारे पार्ट जो है अपने आप में कम्प्लीट है, कोई कनेक्शन नहीं है, लेकिन फिर भी कनेक्शन है. कोई कनेक्शन तुमको नहीं दिखेगा, फिर भी कनेक्शन है. किसका कनेक्शन है? कुछ कुछ कैरेक्टर्स का एक दूसरे से कनेक्शन है, कुछ कुछ इमेजेस का कनेक्शन है. तो इस मतलब कनेक्शन ना होते हुए भी कनेक्शन है. ओके, तो इसमें जो है 5 parts है. ये पार्ट्स को तुम लोगों को सीक्वेंस में याद रखना है, बिकॉज क्योंकि ये क्वेश्चन कितनी बार नेट में PGT में पूछा जाता है कि अरेंज दिस, इसको अरेंज कीजिए. तो पहला जो है द बरील ऑफ डेथ है, द गेम ऑफ चेस है, उसके बाद फायर सरमन है, उसके बाद फिर डेथ बाय वाटर है, उसके बाद व्हाट थंडर सेड. अब इसको याद रखने का 2 tricks है, ठीक है. दैट इज फर्स्ट इज एक तो जलेबी मेथड है और दूसरा जो है वो तुम्हारा एक कहानी मैं सुनाती हूँ तुमको. मैं अपने दोस्त के साथ किसी को दफनाने के लिए कहाँ गई, कब्रिस्तान में गई, ठीक है. वहां से लौट करके मैंने उसके साथ क्या खेला, चेस खेला. तो पहला कब्रिस्तान गई, दैट इज अ बरील ऑफ डेथ. उसके बाद क्या मैंने खेला उसके साथ, चेस खेला. तो चेस खेला तो दैट इज अ गेम ऑफ चेस, ठीक है. जैसे ही मैंने चेस खेला उसके साथ क्या हुआ, चेस में लग गई आग, दैट इज द फायर सर्वेंट, ठीक है. दैट इज अ फायर सर्वेंट. उसको आग को बुझाने के लिए क्या लाया गया, पानी लाया गया. दैट इज अ, जब आग में पानी डाला जाता है तो आग क्या होता है, डेथ हो जाता है. तो वो क्या हो गया हमारा, डेथ बाय वॉटर. जैसे ही उसमें पानी डाला गया वैसे ही क्या हो गया, थंडर आ गया. तो दैट इज कॉल्ड द व्हाट द थंडर सेड. ये कहानी याद रखोगे, कभी नहीं भूलोगे, ठीक है. दूसरा जो याद आ गया, मैं अपने दोस्त के साथ अपने किसी को दफनाने के लिए कब्रिस्तान गया, वहां से आकर के मैंने क्या खेला, अपने दोस्त के साथ चेस खेला. चेस खेलते खेलते चेस में लग गई आग. जैसे ही आग लगी उसको बुझाने के लिए मैंने उस पर पानी डाला, पानी डालते ही क्या हो गया, थंडर आ गया. तो ये सीक्वेंस तुमको इससे याद रहेगा. दूसरा जो है तो एक जलेबी मेथड है, वो भी तुम याद रखे. मैंने जलेबी बनाने के लिए क्या किया, सारे मटेरियल्स को डाला, तो जो और वो क्या बना, एक बैटर बना. और बैटर जब बनता है तो उसका सबका एग्जिस्टेंस खत्म हो जाता है, वो डेथ हो जाता है. एक नया बैटर बनता है, वो सारी चीजें जो हमने मिलाते हैं उसका एग्जिस्टेंस खत्म हो जाता है और एक दूसरी चीज आती है, ठीक है. तो दैट इज कॉल्ड द बरील ऑफ डेथ. उसके बाद उसको क्या किया, मैंने गोल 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 जलेबी को गोल गोल बनाते हैं ना, तो मैंने क्या किया उसके साथ एक गेम खेला, दैट इज अ गेम ऑफ चेस. फिर उसको मैंने क्या किया, पकाने के लिए किसमें डाला, मैंने उसको पकाने के लिए आग में डाला, तो दैट इज कॉल्ड द फायर सर्वेंट, ठीक है. उसको उसमें से फिर निकाला और चाशनी में डाला, दैट इज क्या हो गया, डेथ बाय वॉटर. उसके बाद जब मैंने उसको खाया तो खाते के साथ मेरे को आई डकार, तो दैट इज कॉल्ड द थंडर सेड, ठीक है. तो ये 2 कहानी तुम लोग याद रखना, दोनों में से जो भी तुम लोगों को अच्छा लगे, यू जस्ट रिमेम्बर इट. और तो तुम उसका सीक्वेंस कभी नहीं भूलोगे, क्योंकि सीक्वेंस भूल जाते हैं, तो सीक्वेंस याद रखना है, ठीक है. तो द बरील ऑफ डेथ में जो है 76 lines है, द गेम ऑफ चेस में 96 lines है, द फायर सर्वेंट जो है, ये फायर सर्वेंट जो ये टाइटल है ये लिया गया है कहाँ से, गौतम बुद्धा से लिया गया है. ही सेज दैट द वर्ल्ड इज ऑन द फायर. वर्ल्ड कहाँ है, फायर में, फायर ऑफ द जेलसी, ठीक है. मतलब जो उन्होंने गौतम बुद्ध ने कहा है कि हम जो है क्या कर रहे हैं, जल रहे हैं. किस चीज की आग में जल रहे हैं, जलन की आग में जल रहे हैं. तो ये जो फायर सर्वेंट है ना, ये वहीं से लिया गया है टाइटल, ठीक है. उसके बाद डेथ बाय वाटर में जो 10 lines है, ठीक है, और व्हाट द थंडर सेज में 130 lines है. ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि विच इज द शॉर्टेस्ट पार्ट, दैट इज द डेथ बाय वाटर, एंड विच इज द लॉन्गेस्ट पार्ट, दैट इज द फायर सर्वेंट. ओके,
द अंडरलाइन थिंग ऑफ द वेस्टलैंड, ठीक है, अब हम लोग थीम्स पे आ जाते हैं. द अंडरलाइन थीम्स ऑफ वेस्टलैंड इज द थीम्स ऑफ सेक्सुअलिटी एंड द हॉलोनेस. अर्लियर टाइम में क्या होता था कि लव का इम्पोर्टेंस ज्यादा होता था, ठीक है. हम चाहे एलिजाबेथन एज को देख ले, चाहे हम जैकोबियन को देख ले, चाहे हम विक्टोरियन को देख ले, उसमें क्या है, हमें जो है लव का इम्पोर्टेंस ज़्यादा है. लेकिन 20th सेंचुरी में फिजिकल रिलेशन सेक्स का इम्पोर्टेंस ज़्यादा हो गया है, ठीक है. तो उस सेक्स की वजह से क्या हो गया, लोगों के अंदर हॉलोनेस आ गया. बिकॉज पीपल वॉन्ट्स, देर आर पीपल हु वॉन्ट्स द ग्रेटिफिकेशन, सेक्सुअल ग्रेटिफिकेशन, एंड एट एनी कॉस्ट पीपल स्टार्टेड रेपिंग. तो ये सारी चीज़ें जो है मॉडर्न एज में हो गई थी, तो उसको भी जो है दिखाया गया है वेस्टलैंड में. और लोग कितने हो गए हैं, हॉलोनेस हो गए हैं, ठीक है. ये स्लाइड पूरा क्लियर है सबको. दूसरा थीम जो है, द थीम ऑफ बैरननेस है. अब बैरननेस क्या क्या होता है कि वेस्टलैंड जो है दैट इज अ फुल ऑफ हॉलोनेस, सॉलोनेस, एंड इट टॉक्स अबाउट द मेंटल एंड फिजिकल बैरननेस. मेंटल और फिजिकल बैरननेस कैसे है, क्योंकि जो लोग हैं वो मेंटली तो जो है मतलब बेकार हो ही चुके हैं और फिजिकली भी बेकार हो चुके हैं, ठीक है. एलियट सेड दैट वी हैव लॉस्ट स्पिरिचुअलिटी, स्पिरिचुअलिटी खत्म हो गई बिकॉज पीपल बिकम मटेरियलिस्टिक हो गए हैं, ठीक है. रीजवनेशन यानी कि जो खुशी होती है, जो इंटरनल हैप्पीनेस होती है, इट हैज लॉस्ट. जिनके पास बहुत पैसा है वो भी हैप्पी नहीं है. क्यों? क्योंकि इंटरनल हैप्पीनेस और रिजुविनेशन जो है दैट इज खत्म हो गई. ग्रीनरी लाइफ खत्म हो गई है बिकॉज ऑफ द इंडस्ट्रियलाइजेशन. वी बिकम शॉलो, वी बिकम मटेरियलिस्टिक, एंड वी हैव नो टाइम. हमारे पास क्या है, टाइम ही नहीं है. किस चीज के लिए, पेरेंट्स के लिए टाइम नहीं है, हमारे पास जो है फैमिली के लिए टाइम नहीं है. वी हैव नो टाइम फॉर गॉड, वी हैव नो टाइम फॉर सोसाइटी. एंड ही स्टार्ट्स हिज पोएम, उन्होंने क्या किया है कि अप्रैल इज द क्रूएलेस्ट मंथ से स्टार्ट किया है. उन्होंने क्या बताने के लिए कि लोग कितना जो है वो क्या हो गए हैं, बेकार हो चुके हैं, ठीक है. दे आर कितने हॉलो हो चुके हैं, कितने शैलो हो चुके हैं, ठीक है. वो इसको कंपेयर करते हैं किसे, ही कंपेयर्स विद द लाइन्स ऑफ कंटेम्पररी टेल्स चौसर. वो बहुत ही डायरेक्ट कंपैरिजन है, बहुत ही ब्यूटीफुली कंपेयर है. वो कहते हैं कि इन द अर्लियर टाइम द पीपल वर सो हैप्पी, द स्प्रिंग जो होता था वो दैट ब्रिंग्स हैप्पीनेस इन द लाइफ ऑफ द पीपल, बट नाउ द टाइम हैज चेंज. द अप्रैल इज द क्रूएलेस्ट मंथ. अप्रैल क्या हो गया, क्रूएलेस्ट हो गया, क्योंकि जो ह्यूमन कैरेक्टर है दैट इज चेंज, ह्यूमन मेंटालिटी हैज चेंज. Because the people become the hollow, the people become shallow. They are physically and as well as जो है mentally जो है वो क्या हो गए हैं, impotent हो गए हैं. physically तो impotent हो ही गए हैं और mentally भी impotent हो गए हैं. उनका सोचने का समझने का सब कुछ खत्म हो चुका है, ठीक है. So that is, and why it happens because of the वर्ल्ड वॉर. एंड वर्ल्ड वॉर क्यों हुआ था, एवरीथिंग इज इंटरलिंक्ड विद वर्ल्ड वॉर. क्यों हुआ था, बिकॉज ऑफ द इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से क्या हुआ, कॉलोनाइजेशन की वजह से क्या हुआ, टू बिकम फर्स्ट, हु इज द नंबर वन. और जिसकी वजह से क्या हुआ, वर्ल्ड वॉर हुआ. और वर्ल्ड वॉर की वजह से लोगों के अंदर क्या हो गई, मेंटल और फिजिकल जो है बैरननेस आ गया था. क्लियर हुआ. दूसरा जो थीम है हमारा, द थीम ऑफ रूटलेसनेस. ओके, हम जो है क्या हो चुके हैं, हमारे रूट्स जो है वो खत्म हो चुके हैं. वी हैव लॉस आवर रूट्स, वी हैव लॉस आवर फैमिली वैल्यूज, एंड वी हैव नो कनेक्शन. हमारा अंदर जो है कोई भी कनेक्शंस नहीं है, ठीक है. अभी तुम, जस्ट आई विल टेल यू द वन एग्जांपल. अभी तुम मोस्ट ऑफ द टाइम आई हैव फेल्ट कि एक ही रूम रहता है, एक रूम है, उसमें जैसे हम लोग हॉल में बैठे रहते हैं तो पाँच छः लोग जैसे साथ में हम लोग बैठे रहते हैं. तुमने भी देखा होगा, पाँच छः माँ बाप भाई बहन सब एक साथ बैठे रहते हैं, एंड नोबडी इज टॉकिंग टू ईच अदर. एवरी पर्सन हैव अ मोबाइल, सब अपने अपने मोबाइल में लगे रहते हैं. तो वो क्या है, दैट इज कनेक्शन का कहीं ना कहीं खत्म हो रहा है, ठीक है. ये दैट इज ऑल्सो द पार्ट ऑफ कल्चर स्टडीज. और इसको जो है लिटरेचर में जो है पोस्ट ह्यूमैनिज्म कहते हैं, कि ह्यूमैनिज्म क्या हो गया, किसी तरीके से खत्म हो गया है. एक घर में पाँच लोग बैठे हैं पूरे हॉल में, और कोई किसी से बात नहीं करा, सब किस में लगे हैं, पबजी खेलने में लगे हुए हैं. तुम बताओ, एक आदमी है जो दिन भर में 16 घंटा पबजी खेलता है, क्या वो लाइफ में डेड अलाइव है? नहीं, दैट इज अ डेड, वो मर चुका है. सो इसमें जो है थीम ऑफ रूटलेसनेस को भी बताया गया है, थीम ऑफ बैरननेस बताया गया, थीम ऑफ रूटलेसनेस बनाया. अनदर थिंग इज जो है कम्युनिकेशन गैप जो है तीन तरीके से कम्युनिकेशन गैप हो गया. कैसा, द
पहला तो हमारा खुद से, मतलब एक जो ह्यूमन बीइंग का सोल के साथ जो कम्युनिकेशन होता है, यानी कि हम जब कुछ भी करते हैं, कुछ भी गलत या सही, फर्स्ट टाइम जब तुम कुछ करने के लिए जाओगे तो तुम्हारा जो है मतलब कंसाइन से एक आवाज आती है, स्टॉप, डोंट डू दिस, ये मत करो, ये गलत है, ठीक है. सो दीज थिंग्स आर कमिंग फ्रॉम योर हार्ट, तुम्हारा जो हार्ट है वहां से तुमको ये आवाज आती है. तो ये क्या है, एक कम्युनिकेशन है फ्रॉम अ मैन टू हिज ओन कंसाइंस टू हिज सोल. वो क्या हो गया है मॉडर्न वर्ल्ड में, खत्म हो गया है. दूसरा कम्युनिकेशन टू ऑलमाइटी, जो हमारा गॉड के साथ जो कनेक्शन होता है, जो हमें स्पिरिचुअलिटी देता है, जो विच टेल हिम to the distinguish between right and wrong, में जो हमें distinguish बताता है, जो हमें एक अच्छा human being बनाता है, वो क्या हो गया है हमारे अंदर से खत्म हो गया. और दूसरा man with the society, लोग क्या है जो उनका social जो ethics है society के लिए, जो उनकी responsibility है, वो भी खत्म हो गई है. okay, so that is called the communication gap आ गया है. तीसरा जो है death in life, death in life भी जो है that is also the communication. Sorry, that is also the theme of wasteland. यहाँ तक clear है सबको? Yes, ma'am. Death in life का मतलब है कि we are alive, but we are dead. जिंदगी में मौत. We are facing this. इसमें एक बहुत ही अच्छी सी लाइन है, द क्रॉप यू करके एक लाइन है, द क्रॉप यू लास्ट, जो तुमने पहले बोया था तुम वो ही काटोगे, ठीक है. ये एक लाइन है, द क्रॉप दैट यू ब्लंटेड लास्ट ईयर, ठीक है. यानी कि जो तुमने बोया है, हमने क्या बोया है, हमने गलत चीजें बोई है. तो मैन क्यों परेशान है, आदमी क्यों परेशान है, गॉड याद करो, पैराडाइज लॉस्ट की वो लाइन याद करो, जब मैंने तुम लोगों को बताया था कि गॉड हैज गिवन यू एवरीथिंग, गॉड ने हमें सब कुछ दिया, गॉड हैज गिवन अस रीजन, गॉड हैज गिवन अस इंटेलेक्ट, गॉड हैज गिवन अस इमोशंस, और सब कुछ दे करके हमें क्या किया है, ही हैज सेंड अस टू दिस वर्ल्ड. सब कुछ दिया और देने के बाद हमें जो है इस दुनिया पे भेज दिया, ताकि अब तुम जो है सिचुएशन को हैंडल करो. मैंने तुम्हें संस्कार सिखा दिया, मैंने तुम्हें सब कुछ सिखा दिया, नाउ यू हैव टू यूज योर रीजन, यू हैव टू डिफरेंशिएट दैट व्हाट इज राइट एंड व्हाट इज रॉन्ग. और अगर तुम गलत करोगे, यू योरसेल्फ इज रिस्पॉन्सिबल फॉर योर डूम. शेक्सपियर भी बोलता है कि मैन का खुद का डीड्स रिस्पॉन्सिबल होता है उसके डूम्स के लिए. तो यहाँ पर जो है लोगों की हरकतें ऐसी हो गई है कि लोगों का जो लाइफ है ना, डेथ इन लाइफ हो गया है. ये कॉन्सेप्ट समझ में आया कि लाइफ एंड डेथ क्या होता है. दूसरा, सॉरी, डेथ इन लाइफ क्या होता है, कि डेथ इन लाइफ का मतलब कि जिंदगी में मौत आ गई. क्यों? क्योंकि ऐसी हरकतें कर दी है ना कि लोग क्या हो गए, अपनी जिंदगी में मौत को भोग रहे हैं, मौत को जी रहे हैं. क्यों? क्योंकि हम जो बोते हैं ना वही हम काटते हैं. इसमें एक लाइन आई जो कि मैंने तुमको बताया, द क्रॉप यू ब्लंटेड लास्ट ईयर, जो तुमने लास्ट ईयर में क्या किया था, बोया था, तुमने वही मतलब जो है काटना पड़ेगा. यानी कि तुमने लास्ट ईयर में क्या बोया है, जंग को बोया है तुमने, वर्ल्ड वॉर को बोया है तुमने, जो है ह्यूमैनिटी के लॉस को तुमने क्या किया, वर्ल्ड वॉर जब तुमने किया तो तुमने क्या किया, ह्यूमैनिटी को तुमने बीहेडेड कर दिया, उसको खत्म कर दिया. यू हैव डिस्ट्रॉयड द ह्यूमैनिटी. तुमने जो फर्स्ट वर्ल्ड, सेकेंड वर्ल्ड वॉर का जो एंड हुआ था वो कैसा हुआ था, विद द न्यूक्लियर बम. तो तुमने जो किया है ना, तुम वो ही बो रहे हो, तुम वही, जो तुमने बोया है तुम वही काट रहे हो. तो तुम्हारा जो है ना वो डेथ इन लाइफ हो गया. तुम अलाइव तो हो, तुम फिजिकली अलाइव तो, बट तुम क्या है, इमोशनली और स्पिरिचुअली तुम्हारा डेथ हो चुका है. तीसरा जो है हमारा लाइफ इन डेथ, यानी कि लाइफ इन डेथ का मतलब होता है कि जैसे अभी हमारे यहाँ ये थीम जो है हमें कहाँ मिलता है, फोर्थ पैरा में मिलता है, ठीक है. ये हमारे एंशियंट टाइम में क्या होते थे, एफिजीज होते थे, एफिजीज जिनको हम पानी में डालते हैं, ठीक है. अभी हम इंडियन कल्चर में जो है एक समझाते हैं तुम लोगों को, हमारे यहाँ क्या होता है, जो डिफरेंट डिफरेंट हमारे यहाँ पूजा होती है, जैसे गणपति विसर्जन हुआ, या फिर जो है जैसे हमारे बिहार में क्या होता है कि जैसे हम लोग दिवाली में क्या करते हैं कि लक्ष्मी जी को घर पे लाते हैं, उसके बाद उनको सब कुछ पूजा करते हैं, और उसके बाद जो है उनको जाकर के गंगा जी में क्या करते हैं कि उनको विसर्जित कर देते हैं. मतलब वो विसर्जित करने का मतलब यहाँ पे से खत्म हो गया, डेथ हो गया, मतलब यहाँ पे से खत्म हो गया, डेथ हो गया. और किस होप के साथ
खत्म करते हैं कि ये जो है मतलब दोबारा हमारे यहाँ आएंगे अगले साल, ये फिर हमारे आएंगे विद ये अभी हमारे घर में प्रोस्पेरिटी डाल करके जा रहे हो और फिर से क्या करेंगे, मतलब जो जो गलत चीजें जो भी चीजें होंगी उनको फिर से दोबारा आ करके क्या करेंगे, ठीक करेंगे और जो है हमारे लाइफ में दोबारा से प्रोस्पेरिटी डालेंगे। दैट इज कॉल्ड द लाइफ एंड डेथ। अभी इसमें ये चीज बताया गया है कि जो जो फिशर किंग है वो क्या होता है ना कि वो अपने लैंड को जो है वो क्या कर लेता है, अभी मैं अभी फिशर किंग का कैरेक्टर्स की बताने ही वाली हूँ, तो वो अपने जो लैंड होता है उसको इनफर्टाइल कर लेता है और उसके बाद जो है वो क्या करता है कि एक ग्रेन एक ऐसा प्याला होता है जिसमें जो है कलेक्ट किया जाता है किसको ब्लड, किसका ब्लड, जीसस क्राइस्ट का ब्लड कलेक्ट किया जाता है जब उनको क्रूसिफिकेशन किया जाता है, तो उसको जो है मंगवाता है ताकि क्या करने के लिए, जो कि इनफर्टिलिटी जो उसके लैंड में आ गई है ना उसको खत्म करने के लिए, यानी कि डेथ और फिर दोबारा से जो है उसको लाइफ में लाने के लिए जो है वो ग्रेन को यूज किया जाता है। ये चीज अभी क्लियर नहीं हुई तो अभी दो मिनट में क्लियर हो जाएगी अभी जो मैं कैरेक्टर ये मिथ्स पढ़ाऊंगी तो क्लियर। तो इस तरीके से जो है उन्होंने लाइफ इन डेथ का जो है कॉन्सेप्ट बताया है कि किस तरीके से जो है मौत ही जो है वो दोबारा की जिंदगी को जो है क्या करती है लेके आती है। दैट इज कॉल्ड द लाइफ इन डेथ का जो है इसमें थीम बताया है। अप टू क्लियर नाउ, कोई प्रॉब्लम नहीं, आगे बढ़ू। जिंदगी नीरस तो बनी बहुत अच्छा, जिंदगी नीरस होती है, जिंदगी एकदम खराब हो गई, मतलब अभी तुम अपने लाइफ को ही देख लो, मतलब किसी के लाइफ को, अभी तुमको हम आई एम जस्ट गिविंग यू माय ओन एग्जांपल, मैं और मेरे हस्बैंड ही इज वर्किंग इन अ मतलब जो है उनका वर्क फ्रॉम होम है बट वी हार्डली टॉक विद ईच अदर बिकॉज वी डोंट हैव अ टाइम। सुबह के 8 बजे माई हस्बैंड ओपन हिज लैपटॉप ओके एंड उसके बाद उसको कब तक काम रहेगा आई डोंट नो। अगर हम कहीं बाहर भी जाते हैं ही गेट्स अ कॉल ये इशू हो गया ही हैज टू सॉल्व, तो ही डोंट हैव देयर फैमिली लाइफ। एक घंटी बज गई 8 बजे भाई आपको उठना है, उठ के आपको तो कितना मोनोटोनस लाइफ है कि हस्बैंड वाइफ साथ में रह रहे बट दे डोंट हैव अ टाइम टू टॉक विद ईच अदर। खुद से सोच के देखो ना, वो अपने काम में बिजी है, मेरे पास इतना सारा काम है, मेरे पास बच्चे हैं, उसके बाद मोस्ट ऑफ द टाइम कभी कभी मेरे को ऐसा हो जाता है इतना पढ़ना हो जाता है कि मेरे बच्चे नेग्लेक्ट हो जाते हैं, तो दिस इज क्या इतना सारा काम हो जाता है कि मेरे बच्चे नेग्लेक्ट हो जाते हैं। माई फर्स्ट प्रायोरिटी इज माई चिल्ड्रेन बट मोस्ट ऑफ द टाइम दे आर निग्लेक्टेड एंड आई मुझे ये चीज़ फील होती है, शुरू में मुझे ये चीज़ फील होती थी लेकिन इतना करते करते अब हम यूज टू हो जाते हैं उसको, हम हमारे अंदर से वो फीलिंग खत्म हो जाती है यार निग्लेक्ट हो रहा है तो हो रहा है, मेरा काम हो रहा है ना, तो हम लोग क्या हो गए बहुत ही ज़्यादा मटेरियलिस्टिक हो गए, पैसे के पीछे भाग रहे। मैंने अपने हस्बैंड का एग्जांपल दिया तो दैट इज अ लाइफ ऑफ द कॉर्पोरेट सेक्टर, कॉर्पोरेट सेक्टर का यही लाइफ है, आप उनको ज्वाइन कर लीजिए बाकी बीवी बाल बच्चा माँ बाप सबको भूल जाइए, तो दैट इज अ कॉन्सेप्ट। तो इसी कॉन्सेप्ट को उन्होंने बताने की कोशिश की है। फर्स्ट जब तुम ये पढ़ोगे बरी लोग डेथ करोगे तो उसमें 9 o'clock को जो है बताया गया कि 9 o'clock की घंटी जैसे ही बढ़ती है लोगों के दिमाग में होता है कि चलो उठो जल्दी से ऑफिस जाना है, तो ये क्या एक रूटीन हो गया है लाइफ का, कुछ नहीं एकदम मोनोटोनस लाइफ है। तो दैट इज दीज थिंग्स आर ब्यूटीफुली कंस्ट्रक्टेड बाय टीएसए, क्लियर हो गया सबको। अब जो है कैरेक्टर्स भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कैरेक्टर्स से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, अगर फास्ट होगा तो तुम लोग मेरे को बताना ठीक है कि मैम फास्ट हो रहा है स्लो पढ़ाइए क्योंकि समझना बहुत जरूरी है। देखो मैडम सोसास्ट्रेस ये है एक मोटी सी औरत है मॉडर्न सोसास्ट्रेस और ये क्या है दैट इज अ फेमस क्लायोट। क्लायोट किसको कहते हैं जिसके पास बहुत सारे पत्ते होते हैं और वो क्या कैसे मतलब जब हम लोग ज्योतिषी के यहाँ जाते हैं तो वो क्या करते हैं मतलब एक पत्ता निकालते हैं और बताते हैं कि आपके भविष्य में ये होने वाला है, तो दैट इज ज्योतिषी, दैट इज अ फॉर्चून टेलर ओके who tells the fortune. Heliot has taken this character from Aldous Huxley. ये character जो है Madame Sisters, it is taken from the Aldous Huxley की जो novel है Chrome Yellow, उससे ये लिया गया है and she is suffering from bad cold. उसको जो है मतलब ठंड cough and cold की बीमारी रहती है but in nothingness known as to be the wisest man of the wisest woman in the Europe. उसको जो है Europe का सबसे wisest woman माना जाता है और ये उसको cold है ये बताता है कि she is a careless lady क्योंकि वो अपना ख्याल नहीं रखती है तो इसको जो है इस वजह से इसको क्या हो गया है बैड कोल्ड हो गया, तो शी इज ये जो है तुमको फर्स्ट जो बरीन ऑफ डेथ में है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है, ये बरीन ऑफ डेथ में ये आती है
और उसके बाद जो है ये लोगों का क्या करती है, उसका जो है फॉर्चून को बताती है, ठीक है। सो दैट इज अ मैडम सुसास्ट्रिस, इसको याद रखना, शी इज अ फेमस क्लैरेट। और उसको किस चीज की बीमारी रहती है, बैड कोल्ड की बीमारी। और ये जो पूरी लाइन है ना, शी सफर्स फ्रॉम द बैड कोल्ड बट नथिंग इज नोन एज टू बी द वाइजेस्ट वुमन, ये पूरी की पूरी लाइन जो है ये लाइन है बरील ऑफ द डेथ की लाइन है। तो ये लाइन भी याद रखना, और किसके लिए यूज हुआ है, मैडम सुसास्ट्रिस के लिए यूज हो गया। द सेकेंड लेडी इज अ रिच लेडी, इसका कोई नाम नहीं दिया गया है, बट इट इज जस्ट इंट्रोड्यूस एज अ रिच लेडी, ठीक है। और ये कहाँ आती है, गेम ऑफ द चेस वाले पार्ट में आती है। एंड उसको रिच लेडी इसलिए कहा जाता है क्योंकि बिकॉज हर अटायर्स, द परफ्यूम शी यूजेस एंड द लाइफ स्टाइल, इससे क्या लगता है कि शी इज अ रिच लेडी जैसे। और लेकिन फिर भी क्या होता है कि ये बोला जा रहा है कि ये जो रिच लेडी है ना, ये शायद जो है एलियट ने जो है अपनी वाइफ विवेन, जिसका डेथ हो जाता है, उसके लिए यूज किया है कि दैट इज अ रिच लेडी। बट यहाँ पे भी एक बहुत ही ज्यादा आयरॉनिकल है कि शी हैज लॉट्स ऑफ मनी, शी हैज वेरी गुड अटायर्स, शी इज स्पेंडिंग लॉट्स ऑफ मनी ऑन हर, बट शी इज नॉट हैप्पी, वो क्या है, खुश नहीं है। तो ये भी क्या है, मॉडर्न मॉडर्न एज को बताता है। यहाँ पे देखो मैंने जो है ये लिखा है, एलियट रिफर्स टू द लेडी टू हिज वाइफ विवेन हु डाइड इन एसाइलम, जिसका एसाइलम में डेथ हो जाता है 1947 में विद ओवरडोज। और ये जो है मतलब जो रिच लेडी है दैट वो क्या बोले, इट्स अ वेरी गुड एग्जांपल ऑफ बॉलीवुड इंडस्ट्री में, मैंने पहले भी बताया होगा, तुम देखे होंगे कि लोगों के पास बहुत पैसा होता है, उनके परफ्यूम्स, दे हैव अ वेरी गुड डिफरेंट लाइफस्टाइल, उनका जो बेटा प्लीज माइक थोड़ा ऑफ करो ना, तो उनका जो लाइफ स्टाइल है वो बहुत ही ज्यादा लग्जरियस होता है। बट तुम देखोगे कि फैशन मूवी, तुम किसी ने देखी है क्या फैशन मूवी, एनीबडी हैज सीन द मूवी फैशन, हाँ देखना देखना, दैट इज द ट्रू पिक्चर ऑफ द बॉलीवुड, वो बिल्कुल ही, वहां पे कुछ नहीं है, तुम किसी के साथ भी मतलब यू कैन दे हैव लॉट्स ऑफ मनी, दे कैन अफोर्ड एवरीथिंग, दे डोंट हैव एनी मोरल वैल्यूज, दे कैन स्लेप्ट विद एवरीबॉडी, दे कैन टेक ड्रग्स, सो इन ऑर्डर टू एंजॉय देयर लाइफ दे आर डूइंग एवरीथिंग व्हाटएवर व्हाट दे कैन डू टू अचीव देयर हैप्पीनेस इवन दो दे आर नॉट हैप्पी। तुम देखोगे कि बहुत सारे फिल्म इंडस्ट्री के लोग हैं जो सुसाइड कर लेते हैं, बहुत पैसा है फिर भी वो सुसाइड कर लेते हैं, वो कुछ भी कर सकते हैं फिर भी वो सुसाइड कर लेते हैं, दे हैव लॉट्स ऑफ मनी, वो कुछ भी खरीद सकते हैं। अभी हम कुछ खरीदने जाएंगे तो हम सोचेंगे कि हम कैसे खरीदें, बट दे हैव लॉट्स ऑफ मनी, दे कैन डू एनीथिंग, फिर भी वो खुश नहीं है, दे आर नॉट हैप्पी इन देयर। तो उस चीज को जो है हम एलियट ने बहुत ही अच्छे से पोर्ट्रेट करने की कोशिश की गई है कि पैसा आपको खुशी नहीं दे सकता है, मनी डोंट हैव अ पावर टू गिव यू हैप्पीनेस। हैप्पीनेस आपको कहाँ से मिलेगी, आपको अपने फैमिली से मिलेगी, हैप्पीनेस आपको किससे मिलेगी, अपने बच्चों से मिलेगी, हैप्पीनेस आपको किससे मिलेगी, टू स्पेंड द टाइम विद गॉड्स। तो ये चीज बताने की कोशिश की गई कि आपके पास कितना भी पैसा हो, लेकिन अगर आपके अंदर स्पिरिचुअलिटी नहीं है, इफ यू डोंट हैव अ टाइम फॉर योर पेरेंट्स, इफ यू डोंट हैव अ टाइम फॉर योर फैमिली, यू कांट बी हैप्पी, सिर्फ पैसे से आप खुशी नहीं खरीदते। तो दैट इज द रिच लेडी इज अ सिंबल ऑफ दैट डीके, जो यहाँ पर इमोशनल डीके की बात जहाँ पर मतलब इमोशनली जो है वो क्या कहती है, वीक रहती है, दुखी रहती है इतना पैसा होने के बावजूद भी। तो ये जो है इसमें रिच लेडी की वजह, मतलब रिच लेडी के द्वारा उन्होंने क्या करने की कोशिश की है, मतलब पैसा आपको हैप्पीनेस नहीं दे सकता, इसको कंस्ट्रक्ट करने की, इसको क्रिएट करने की क्या की है कोशिश की गई। उसके बाद तीसरा जो कैरेक्टर है दैट इज फिलोमिया जो है दैट इज अ कैरेक्टर विच इज टेकन फ्रॉम ओविड, यू ऑल नो दैट इज अ ग्रेट क्लासिकल राइटर, उनकी उनका एक वर्क है मेटामॉर्फोसिस, उससे जो है वो लिया गया है। जो फिलोमिया रहती है शी वॉज रेप्ड बाय, उसका उसको रेप होता है उसका टेरस नाम का एक आदमी रहता है, वो कोई और नहीं रहता है बल्कि उसका खुद का जीजा रहता है, वो उसको क्या करता है, रेप करता है, और जिसकी वजह से उसके मन में बहुत ज़्यादा ग्रीवांसेस रहता है। एंड शी वांट्स टू टेक रिवेंज, अपने सिस्टर से उसका रिवेंज लेती है, एंड आफ्टर दैट शी बिकम्स नाइट एंगल। ये यहाँ पर इससे ये कंस्ट्रक्ट करने की कोशिश की गई कि यू आर नॉट सेफ इन योर फैमिली, ये चीज़ बहुत ज़्यादा होती है। तुम लोगों ने ये देखा होगा कि ये जो रेप और फिजिकल असॉल्ट के केसेज होते हैं ये बाहर वाले लोग कम करते हैं, हमारे घर के लोग हमारे साथ ज़्यादा करते हैं, एंड इवन वी आर साइलेंट, हम चुप हो जाते हैं, हम
नहीं बोलते हैं इन ऑर्डर टू अपनी फैमिली की इज्जत को बनाए रखने के लिए हम कुछ नहीं बोलते, तो ये भी क्या बता रहा है कि हम कितने डीके हो चुके हैं, हम कितने खराब हो चुके हैं कि हम अब मतलब फिजिकल जो डिज़ायर है हमारा कितना बढ़ चुका है कि हम इस हद तक गिर गए हैं कि अरे दूसरा तो छोड़ो, हम अपनी ही बेटी, अपनी ही बहू, अपने ही बच्चों के साथ जो है इस तरीके की हरकतें करने लगे। सो इसको भी जो है मतलब क्या बोले रिलीजियस, और चूंकि हमारे अंदर से रिलीजन खत्म हो गया, हम तो उसमें ध्यान ही नहीं देते इसलिए हम ये सब हरकतें करते। सो ही वॉन्ट्स टू कंस्ट्रक्ट द रिलीजियस, द इमोशनल एंड उसको क्या बोल सकते इंटेलेक्चुअल डीके। उन्होंने बताया कि आपका दिमाग कितना खराब हो चुका है, आप कितने मटेरियलिस्टिक हो चुके हैं कि आप अपने फिजिकल डिजायर को पूरा करने के लिए यू हैव फॉरगॉटन द रिलेशनशिप, आप रिलेशनशिप को क्या करते हैं भूल जाते हैं। यहाँ तक क्लियर है? उसके बाद जो है एक और कैरेक्टर है, दैट इज द टाइपिस्ट। टाइपिस्ट जो है शी इज अलोन इन द मॉडर्न वर्ल्ड। मॉडर्न वर्ल्ड में वो क्या है, अलोन है, ठीक है। वो क्या करती है, शी मेट अ मैन, वो एक आदमी के साथ मिलती है एंड शी स्लेप्ट विद हर, बट आफ्टर दैट क्या होता है, ही लीव हिम एंड शी बिकम अलोन वंस अगेन। तो ये जो है शी इज अ टाइपिस्ट जो है वो मॉडर्न वर्ल्ड को जो है ये भी रिप्रेजेंट करती है कि किस तरीके से जो है हम सर्च करते हैं हैप्पीनेस पार्टनर के थ्रू, और उसके बाद क्या होता है, हम वी मेक अ रिलेशनशिप एंड गो फार। अभी तुम बॉलीवुड में देखोगे या फिर और भी जो जितने भी बड़े हाई फाई सोसाइटीज़ हैं, हम जो लोग मिडिल क्लास के लोग हैं वो तो थोड़ा सा शर्म करते हैं, लेकिन जो हाई सोसाइटी के लोग हैं फॉर देम इट इज़ नथिंग। वो मिले एंड दे मेक रिलेशनशिप विद देम एंड उसके बाद दे गो, तुम अपने रास्ते हम अपने रास्ते। तो दीज आर द थिंग दैट इज़ वेरी मच कॉमन इन द मॉडर्न सोसाइटी। तो उसको जो है जो टाइपिस्ट के द्वारा जो है उन्होंने क्या किया है, क्रिएट करने की कोशिश की गई। उसके बाद जो है मिस्टर Agonites, this is also another character and he is a merchant of Samaira। वो कहाँ रहता है merchant, कहाँ का रहता है, Samaira का merchant रहता है। And जो Samaira का है ये एक टर्की का एक part है, मतलब टर्की का एक छोटा सा जो है state है। And he is a one-eyed man, ये जो है एक इसको एक ही आँख रहती है। एंड हु मैडम सिसास्टिस रिफर, और इसको जो है मतलब स्टोरी में जो है मैडम सिसास्टिस उसके पास जाने के लिए जो है बोलती है। तो ये जब हम लोग पढ़ेंगे देन वी विल अंडरस्टैंड। बस इतना याद रखो कि मिस्टर Agonites जो है एक कैरेक्टर है, मर्चेंट है, कहाँ के Samaira के मर्चेंट है। और Samaira जो है वो एक जगह है कहाँ, टर्की में। क्लियर हो गया? उसके बाद जो है फिलीना जो है ही इज ऑल्सो अ मर्चेंट ऑफ फेनाशिया का। वो क्या रहता है, वो भी एक मर्चेंट रहता है। एंड ही इज डिस्क्राइब एज लाइंग डेथ इन द वाटर, इन द डेथ बाय वाटर सेक्शन में इसका एंट्री होता है। और ये जो है मतलब पानी से क्या होता है, इसका डेथ हो जाता है। दैट इज कॉल्ड द फाइना जो है एक कैरेक्टर है जो कि मर्चेंट रहता है, कहाँ का, फेनाशिया का मर्चेंट रहता है। और इसको इंट्रोड्यूस किस सेक्शन में होता है, फोर्थ सेक्शन में, दैट इज द डेथ बाय वाटर में जो है ये इसका इंट्रोडक्शन होता है। और ये जो है मतलब ये लाइंग होता है किसमें, डेथ बाय वाटर, वाटर में क्या होता है इसका डेथ हो जाता है। अब देखो मिथ्स को भी याद रखना बहुत जरूरी है, तो मिथ्स याद रख लोगे तो बहुत आसान हो जाएगा। देयर आर मेनी मिथ्स इन एलियट्स वेस्टलैंड। इन वेस्टलैंड द नरेटर आइडेंटिटी इज वेरी कंफ्यूजिंग समटाइम। इसमें सबसे ज्यादा प्रॉब्लम तुमको क्या होगा कि यू डू नॉट अंडरस्टैंड, मतलब नरेटर को वही नहीं समझ में आएगा। लास्ट टाइम मैं जो है मरीज ऑफ डेथ पढ़ रही थी तो मेरे को समझ में नहीं, पहले एक नरेटर रहता है, लगता है कि जैसे वो एलियट खुद बोल रहा है, फिर सिर्फ दो लाइन के बाद ही एक लेडी आ जाती है, वो बोलने लगती है, ठीक है। फिर दो मिनट के बाद क्या होता है, वो बिफोर वर्ल्ड वार चली जाती है, बहुत खुश रहती है, फिर प्रेजेंट में आ जाती है, दुखी हो जाती है, फिर अचानक से कैरेक्टर चेंज हो जाता है, लोकेशन चेंज हो जाता है। मतलब कब कैरेक्टर चेंज हो जाएगा, कब लोकेशन चेंज हो जाएगा, कब नरेटर चेंज हो जाएगा, तुम्हें पता ही नहीं चलेगा। और इस टर्म को लिटरेचर में जो है एंजोम्ब्रिया कहते हैं। तो ये जो है तुमको याद रखना है कि नरेटर जो है ये बहुत ही कंफ्यूजिंग है, ये पता नहीं चलता। लेकिन एग्जाम में अगर क्वेश्चन आएगा कि हु इज द नरेटर, तो तुम लिखोगे टाइरेसियस इज अ नरेटर, क्योंकि एलियट ने उसको नरेटर माना है, ठीक है। तो वो जो है नरेटर को है, वेस्टलैंड का नरेटर कौन है, तो वेस्टलैंड का नरेटर जो है वो टाइरेसियस है, ठीक है। तीसरा जो है वो फिशरमैन है, इसको तुम समझो। फिशरमैन कौन है, फिशरमैन एक जो है किंग रहता है, वो जो है देखो फिशरमैन वॉज अ मैन हु यूज टू रेप नंस शो ही हैज गिवन अ। तो फिशरमैन क्या रहता है कि एक किंग रहता है, और वो क्या करता है, जो नंस जो के मतलब हु हैज डिवोटेड हर लाइफ,
मैरिज एक बहुत ही इम्पोर्टेंट लाइफ का एक हिस्सा होता है, तो वो क्या करती है, शी डू नॉट इंजॉय दिस इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट्स ऑफ लाइफ एंड शी अपनी पूरी जिंदगी को किसके लिए क्या कर देती है, गॉड के लिए समर्पण कर देती है. लेकिन ये फिशरमैन क्या होता है, ही यूज टू रेप, नंस का रेप करता है, जिसकी वजह से इसको पनिशमेंट मिलती है कि वो इम्पोर्टेंट हो जाता है, ठीक, ऑल इम्पोर्टेंट हो जाता है, और वो कभी भी चिल्ड्रन को प्रोड्यूस नहीं कर सकता है, वो कभी भी बच्चे प्रोड्यूस नहीं कर सकता. एंड ही इज ऑल्सो कॉल्ड द वुंडेड किंग, उसको वुंडेड किंग भी कहा जाता है क्योंकि ही वॉज अटैक, उसको जो है अटैक किया जाता है, चूंकि वो ये हरकत करता है, रेप करता है, इसलिए उसके ऊपर अटैक होता है और उसके जो जेनाइटल्स होते हैं उसको जो है जख्मी किया जाता है. एंड ही इज नो एबल, जिसकी वजह से जो है वो इम्पोर्टेंट हो जाता है और वो जो है ही इज नॉट एबल टू प्रोड्यूस चाइल्ड, वो चाइल्ड को जो है प्रोड्यूस नहीं कर सकता है. ही इज ऑल्सो कॉल्ड द ब्लीडिंग किंग, उसको ब्लीडिंग किंग भी कहा जाता है, क्यों, क्योंकि उसके जेनाइटल्स से एवरी टाइम जो है वो ब्लड जो है वो निकलते रहता है. और ये किसको बताता है, ये जो फिशरमैन है वो किसको बताता है, इनफर्टिलिटी को बताता है. अब इसी से रिलेटेड एक कैरेक्टर है सर गालहा. सर गालहा एक कैरेक्टर है, एक नाइट है जो कि राउंड टेबल का नाइट होता है. तुम लोगों ने पढ़ा होगा फेरी क्वीन में कि ही इज वन ऑफ द नाइट फ्रॉम स्पेंसर्स फेरी क्वीन राउंड टेबल. ठीक है, ये क्या करता है, ये जो है इसको भेजा जाता है क्या लाने के लिए, इसको भेजा जाता है वो जो कप मैंने बताया है ना, होली ग्रेल, होली ग्रेल लाने के लिए जो है इसको भेजा जाता है. ठीक है, इसको बोला सर गालहा क्या है, एक नाइट है, ही इज वन ऑफ द नाइट ऑफ द राउंड टेबल एंड ही हैज सेंड टू टेक द होली ग्रेल. होली ग्रेल क्या होता है कि एक बाउल है जिसमें जब जीसस क्राइस्ट को जो है क्रूसीफाइज किया गया था, तो उनका जो ब्लड था, द ब्लड ऑफ जीसस क्राइस्ट वॉज कलेक्टेड इन दैट बाउल. और ये जो ब्लड है इट हैज अ हीलिंग पावर, उसके अंदर हीलिंग पावर है. तो ये जो है वो क्या करता है, जो यहाँ पे हम लोगों ने पढ़ा कि जो फिशरमैन है, जो फिशर किंग है, वो क्या करता है, उसको गालहा को भेजता है क्या करने के लिए, ये जो होली ग्रेल है ना ये लाने के लिए उसको भेजता है. और वो जब जाता है ना तो वो रुकता कहाँ है, किसके कैसल में, फिशर किंग के कैसल में जाकर के रुकता है. और वो कहाँ कोई आया, हाँ, तो वो है होली ग्रेल लाने के लिए जाता है. और उस होली ग्रेल को यूज करके जो फिशर किंग है वो फिर से दोबारा से जो है अपना जो स्टेट होता है उसको फर्टाइल कर लेता है. यानी कि पहले क्या करता है, वो अपनी हरकतों की वजह से जो क्या करता है, अपने पूरे स्टेट को और अपने आप को क्या कर लेता है, इनफर्टाइल कर लेता है. और फिर उसके बाद देन ही रियलाइजेस हिज मिस्टेक, और उसके बाद जो है वो मंगवाता है किसको, होली ग्रेल को मंगवाता है. और होली ग्रेल का यूज करके वो क्या करता है, अपने कंट्री को दोबारा से क्या करता है, फर्टाइल कर लेता है. तो यहाँ पर क्या मैसेज जाता है, Here we have a message of rebirth. मैंने जो बताया था ना कि दोबारा जिंदगी आती है, तो ये रीबर्थ को बताया गया है. First the land was infertile. पहले लैंड इनफर्टाइल होता है उसकी हरकतों की वजह से, because he used to rape nuns. और फिर बाद में with the help of holy grail वो क्या करता है, ये realizes his mistake और अपने जो मैम प्लीज थोड़ा स्लो, एक मिनट ऐसे अचानक से आवाज आई ना, एकदम डर गए. कहाँ तक क्लियर हुआ ये बताओ मुझे, कहाँ तक क्लियर हुआ, यहाँ तक क्लियर हुआ फिशर होली, यहाँ तक फिशरमैन तक क्लियर हुआ है. फिशरमैन जो, हाँ, फिशरमैन एक आदमी रहता है जो कि क्या करता है, रेप करता है, किसका, नंस का रेप करता है. ठीक है, तो नंस का रेप करने की वजह से उसको पनिशमेंट मिलता है. ठीक है, ये बहुत बड़ा क्राइम है कि कोई इंसान अपनी लाइफ जो है गॉड के लिए डिवोट कर रहा है और तुम उसका रेप कर रहे हो, तो उसको पनिशमेंट ये मिलती है कि लोग जो आते हैं और उसके ऊपर अटैक करते हैं. ठीक है, और अटैक करते हैं कहाँ पे, उसके जेनाइटल्स पे अटैक करते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, वो इम्पोटेंट हो जाता है, वो कभी भी बच्चे प्रोड्यूस नहीं कर सकता है. दूसरा क्या होता है, उसको ब्लीडिंग किंग भी कहा जाता है, क्योंकि उसको अटैक किया जाता है जिसकी वजह से हर वक्त जो है उसको ब्लीडिंग होती रहती है. क्लियर हुआ, तो पूरा जो है लैंड सफ़र करता है, पूरी जो पूरी धरती रहती है वो पूरी की पूरी धरती जो है वो क्या हो जाती है, इनफर्टाइल हो जाती है. ठीक है, तो अब जब वो इनफर्टाइल हो जाती है तो उसको एहसास होता है कि मेरे साथ ऐसा ऐसा हो रहा है. तो वो क्या करता है कि सर गालहा एक कैरेक्टर है, जब उन लोगों ने फेरी क्वीन पढ़ा होगा तो उसमें देखा होगा कि जो राउंड टेबल के जो नाइट्स होते हैं ना, उसी नाइट्स में से एक नाइट है हमारा सर गालहा. ठीक है, तो उसको क्या बोलता है कि तुम जाओ और जा करके जो है वो प्याला लेकर के आओ जिसमें जो है
जीसस क्राइस्ट का जो ब्लड है उसको क्या किया गया है, कलेक्ट किया गया ताकि मैं उसको, क्योंकि उस ब्लड में क्या है, वो किसका ब्लड रहता है, वो जीसस क्राइस्ट का ब्लड रहता है। और तुमको पता है कि जीसस क्राइस्ट ने अपनी जान दे दी थी किसके लिए, ह्यूमैनिटी के लिए। तो बोलता है कि उसको लेकर के आओ और ताकि मैं उसको यूज़ करूँ, और यूज़ करके जो मेरे जो कंट्री में जो इनफर्टिलिटी आ गई है, जो आपके जो मेरे अंदर जो इनफर्टिलिटी आ गई है, मैं उसको क्या करूँ, दूर करूँ। तो इस तरीके से पहले तो वो गलत काम करके अपने लैंड को इनफर्टाइल बना लेता है, और फिर उसके बाद वो रियलाइज़ करता है अपने मिस्टेक को, और मिस्टेक को रियलाइज़ करके वो क्या करता है, सरगालहा को भेजता है क्या करने के लिए, होली ग्रेल लाने के लिए। और फिर वो होली ग्रेल का यूज़ करके वो क्या करता है, अपने लैंड को दोबारा से फर्टाइल बना लेता है। क्लियर हुआ सबको? Yes, ma'am. कुछ फास्ट तो नहीं हो रहा है, ठीक है ना? यहाँ तक सही है ना सब? यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है ना किसी को? No, ma'am. आप देखो तू, no, अब थोड़ा ही बच गया है, अब ज्यादा नहीं है, एकदम स्लो स्लो पढ़ाएंगे। तो बस ये लास्ट स्लाइड है, ये देखो, ये जो टाइरिसियस रहता है, ये जो हमारा, यही क्या है हमारा प्रोटोगोनिस्ट, और ये क्या है, प्रॉफिट है। किसका प्रॉफिट जानते हो? दूत जिसको बोलते हैं, जैसे हमारे यहाँ हुजूर सल्लम थे, दैट इज़ कॉल्ड प्रॉफिट। जैसे तुम्हारे यहाँ जो है क्या कहते हैं, राम थे, वो भी क्या थे, गॉड के रिप्रेजेंटेटिव बन के आते हैं। वो गॉड बन के नहीं आते हैं, उनको गॉड का रिप्रेजेंटेटिव बना के दिया था कि आप जाइए और जो दुनिया में चीज़ें उसको ठीक है। तो ही वो क्या रहते हैं, वो प्रॉफिट रहते हैं। किसके? गॉड अपोलो। गॉड अपोलो जानते हो, सन गॉड को हम लोग गॉड अपोलो कहते हैं। तो वो गॉड अपोलो के क्या रहते हैं, प्रॉफिट रहते हैं। और कहाँ के? थीबीज के। थीबीज के प्रॉफिट रहते हैं। और किसके प्रॉफिट रहते हैं? गॉड अपोलो के प्रॉफिट रहते हैं। गॉड अपोलो एक गॉड है, ठीक है, जिसको सन गॉड भी बोलते हैं, ठीक है। तो वो क्या रहते हैं, प्रॉफिट रहते हैं। किसके? अपोलो के। और इस जगह जो थीबीज है वो जगह का नाम है। अब देखो, थायरिसियस वॉज फेमस फॉर प्रोफेसी। वो किसके लिए जाना जाता है? प्रोफेसी के लिए। प्रोफेसी तुम लोग जानते हो, भविष्यवाणी के लिए। एंड ही वॉज पनिश, उसको जो है पनिशमेंट मिलता है, ठीक है। वो क्या होता है, हाफ वोमेन रहता है, हाफ मैन रहता है। मतलब पहले तो वो मैन ही रहता है, वो आदमी ही रहता है, लेकिन वो क्या करता है कि उसको जो गॉडेस हीरा होती है वो उसके साथ कुछ गलत करता है, जिसकी वजह से उसको श्राप मिलता है। तो वो उसके जेंडर को चेंज कर देती है, यानी कि पहले वो मैन रहता है और उसके बाद उसको क्या कर देती है, वोमेन कर देता, ठीक है। उसके अलावा उसको एक और कर्स रहता है, गॉडेस एथीना रहती है, ठीक है, गॉडेस एथीना रहती है। गॉडेस एथीना व्हेन शी वाज टेकिंग बाथ नेकेड, जब वो नहाती रहती है तो वो क्या कर लेता है कि उसको देख लेता है, ठीक है। जब देख लेता है तो जब गॉडेस एथीना को पता चलता है कि ही हैज सीन मी नेकेड, ही हैज सीन मी नेकेड, तो वो क्या करती है, उसके जो दोनों आंख है उसको फोड़ देती है। तो क्या होता है, वो ब्लाइंड हो जाता है। तो थायरिसियस के बारे में याद रखना कि यही प्रोटोगोनिस्ट एग्जाम में पूछेगा कि कौन प्रोटोगोनिस्ट है, तो तुम लोग लिखना कि थायरिसियस जो है वो प्रोटोगोनिस्ट है, और वो प्रॉफिट है किसका, गॉड ऑफ अपोलो का प्रॉफिट है। और उसको जो है श्राप रहता है किससे, गॉडेस हीरा से। गॉडेस हीरा उसको लड़की बना देती है, और जो गॉडेस एथीना है उसको अंधा बना देती है। क्लियर हो गया? तीसरा जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ईडिपस द रेक्स। किसी ने पढ़ा है ईडिपस द रेक्स? मैंने ईडिपस कॉम्प्लेक्स उस दिन बता रही, कल ईडिपस कॉम्प्लेक्स एंड इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स मैंने बताया था, ये टर्म वहीं से आया है। देखो ये जो रहता है ना ईडिपस द रेक्स, बहुत ही फेमस ट्रेजेडी है सोफोक्लेस का, ठीक है। तो सोफोक्लेस में जो ये, इसमें क्या होता है ना कि इसका जो बाप रहता है ना, ईडिपस का जो बाप रहता है, उसको मतलब बच्चा नहीं होते रहता, इसी टाइप से कुछ होता है, एकदम एग्जैक्टली कहानी याद नहीं है। तो वो बच्चा क्या होता है, किसी तरीके से उसको बच्चा होता है, और उस बच्चे को कोई चोरी करके क्या कर लेता है, जंगल में डाल देता है। तो इन लोगों को लगता है कि ये बच्चा मर गया या क्या हुआ, इन लोगों को नहीं पता रहता। वो बच्चा कहीं और चला जाता है और वहाँ पे जाकर के बड़ा होता है। जब वो बड़ा होता है तो उसको भी नहीं पता है कि ये मेरे माँ बाप है, और उसको भी नहीं पता है कि ये मेरा बेटा है, दोनों एक दूसरे को नहीं जानते, ठीक है। उसके बाद जो है ये, मतलब जो इसका जो जो जगह है ना, ये जगह का नाम क्या है, थीबीज। थीबीज का जो राजा रहता, मतलब जो थीबीज जो जगह रहती है ना, वहाँ पे क्या होता है कि ये ईडिपस क्या होता है, आता है और ये अपने बाप को मार देता है। उसको पता नहीं होता है कि मैंने अपने बाप को मारा है, ये अपने बाप को मार देता है और ये अपनी माँ से शादी कर लेता है, ठीक है। और उससे उसको अपनी माँ से ही उसको चार बच्चे होते हैं। जैसे ही वो अपने बाप को मार के अपनी माँ से शादी करता है, जो पूरा कंट्री होता है ना वो बैरन हो जाता है। सारे लोग वहाँ के परेशान हो जाते हैं, वहाँ मतलब ऐसी ऐसी कैटास्ट्रॉफी आने लगती है, मत पूछो। फिर ये जो
ओडिपस रहता है, ये मतलब बहुत परेशान हो जाता है और ये फिर एक आदमी को बुलाता है, बोलता है कि देखो मेरे कंट्री में मतलब ऐसा ऐसा हो रहा है, मैं तो मतलब सब कुछ सही कर रहा हूँ, सब बेहतर कर रहा हूँ, फिर भी ऐसा क्यों? तो वो बोलती है कि ये जितनी भी चीज़ें हो रही है ना, इसका कारण तुम हो, क्योंकि तुमने क्या किया है, अपने बाप को मारा है और अपनी माँ से शादी कर ली है, और ये जो चार बच्चे हैं ना, ये तुमको अपनी माँ से जो हुए हैं, ये क्या है, दैट इज अ सिन, ये तुमने सिन किया है, तुमने क्राइम किया है, अपनी माँ के साथ ही क्या किया, रिलेशन बनाया और अपने बाप को मार दिया है, जिसकी वजह से जो है तुम तो सफर कर ही रहे हो, ये पूरा कंट्री मतलब ये जो पूरा कंट्री है ना, वो पूरा कंट्री सफर कर रहा है, क्योंकि गॉड इससे बहुत गुस्सा है और इस वजह से ये पूरा कंट्री क्या हो रहा है, सफर कर रहा है। जब वो जानता है, जब उसको पता चलता है ओडिपस को कि मतलब मेरी मतलब मैंने इतना बड़ा क्राइम किया है कि अपनी माँ से शादी कर ली है और अपने बाप को मार दिया है, और जो है मतलब जब वो बहुत दुखी हो जाता है और वो क्या करता है, अपनी आँखों को क्या कर लेता है, फोड़ लेता है और अंधा हो जाता है। क्लियर हुआ सबको? सही बताया ना? हाँ मैम, उसमें ना वो जो भविष्यवाणी होती है, जो बच्चा होता है ना, वो अपने बाप को मारेगा, तो उसका जो पापा होता है ना, लायस लायस होता है, वो उसे जंगल में छुड़वा देता है, तो वो कोरेंट में चला जाता है, कोरेंट में और ये उसकी बहन होती है और दो भाई होते हैं, तो दोनों भाई में आपस लड़ाई हो जाती है, दोनों भाई आपस में एक दूसरे को मार देते हैं, उसके बाद एंटीगोन बढ़ जाती है। मैंने ओडिपस रेक्स पढ़ा नहीं है, जब हम लोगों को टीएस एलियट पढ़ाया जा रहा था ना, तो उस वक्त हमारे सर ने जो है ये स्टोरी बताई थी, और ये बहुत ही फेमस स्टोरी है, क्योंकि ये मतलब जो है यहीं से जो है मतलब आया है, ओडिपस कॉम्प्लेक्स और इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स जो है ना, दैट इज अ गुड एग्जाम्पल है इसका, मतलब ओडिपस रेक्स जो है उसका, तो सर लोग जो है ना हमेशा इसको कोट किया करते थे, ये स्टोरी को कोट किया करते थे, तो ये मेरे को अच्छे से याद है। ठीक है, अभी देखो नेक्स्ट हम लोगों का लास्ट, बस दो ही आ गया, अब दो लास्ट है, इकारस मिथ। इकारस ये भी तुम लोगों ने कहीं पे सुना होगा कि इकारस मिथ में क्या होता है कि जो इकारस है वो किसका बेटा रहता है, डिडालस का बेटा रहता है, ये भी कहानी सुनी, इसको नहीं पाई थी, ऐसी बता दो, जो इकारस रहता है ना वो डिडालस का बेटा रहता है। तो डिडालस जो है एक क्राफ्टमैन रहता है, वो बहुत गुणी रहता है, तो उसका क्या होता है ना कि वो दोनों जेल में रहते हैं, बाप बेटा दोनों जेल में रहते हैं, और वो क्या करता है, वैक्स कलेक्ट करता है, कहाँ से, जो जिस प्रिजन में रहता है ना, मतलब जिस जेल में रहता है, ही इज कलेक्टिंग वैक्स, वैक्स कलेक्ट करता है, और वैक्स को कलेक्ट करके क्या बनाता है, विंग्स बना लेता है, ठीक है, और वहाँ से भाग जाते हैं। दोनों बहुत खुश रहते हैं कि चलो हम लोग मतलब जो प्रेजेंट हमारा जो लाइफ था जेल का, उससे हम लोग भागे। जो उसका बेटा रहता है ना, तो उसको जो नई नई जो पावर मिलती है ना, वो बहुत खुश हो जाता है, और वो मतलब उड़ने लगता है आसमान में, उड़ने लगता है, उड़ते हुए मतलब हाइट्स को चैलेंज करने लगता है, हाइट्स को चैलेंज करने लगता है, ऊपर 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 और ऊपर। तो जो उसका बाप रहता है ना डिडालस, उसको मना करता है कि देखो बेटा ये मत करो, ये गंदी बात है, ये तुम मत करो, इतना ऊपर मत जाओ, क्योंकि ये जो वैक्स है ना, वो मतलब ये जो पंख है ना, ये वैक्स के बने हुए हैं, तो तुम क्या होगे जब तुम ज़्यादा ऊंचाई पे जाओगे, तो तुम सन के नज़दीक आओगे, तो सन के नज़दीक जब तुम आओगे ना, तो क्या होगा, ये पिघल जाएगा और तुमको नुकसान हो जाएगा। लेकिन ये अपनी बात को नहीं सुनता है, और ये जो है मतलब सोचता है कि मेरे पास पावर आ गया है, और मैं मतलब वो हाइट्स को चैलेंज करने लगता है। ये मैंने छोटे में बचपन में ये सब कहानी सुनी है, ये और ये वाला मैं हाँ ऊपर ऊपर मतलब पढ़ा नहीं है, लेकिन ये बहुत फेमस है, ये सुन मतलब ये सुना है। तो वो ऊपर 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 जाते रहता है, अचानक से क्या होता है कि वो सन के पास पहुंच जाता है। जैसे ही सन के पास पहुंचता है ना, उसका जो ये होता है वो मेल्ट कर जाता है, और वो नीचे गिर जाता है। जहाँ पे वो गिरता है ना, उस जगह को इकारस सी बोलते हैं, और वहाँ पे उसका डेथ हो जाता है। तो इस मिथ को यूज़ किया है टीएस एलियट ने, क्या बताने के लिए यूज़ किया है, कि आप पावर का गलत इस्तेमाल मत करो। ठीक है, ये एक सरकाज्म है, मतलब किसके ऊपर, कि आपके पास इंग्लैंड को क्या आ गई, पावर आ गई, तो उसने जो है वो क्या कर लिया, मतलब
ये न्यूक्लियर बम डाल दिया, आप जो है दूसरों के ऊपर जो है मतलब अपना पावर का यूज करके उसको अपना कैपिटल बना रहे हो, उसको परेशान कर रहे हो अपने यूज फायदे के लिए उसका यूज कर रहे हैं। गॉड हैज गिवन यू पावर तो यू शुड यूटिलाइज इट फॉर द राइट थिंग, उसको बैड चीज के लिए यूज नहीं करो। तो ये उसको अभी अभी हमारे टाइम में देखो कि ये जो है ISI जो है ये क्या कर रहे हैं, अपना लिमिट को क्रॉस कर रहे हैं, ठीक है। ये ISI जो है ये जो है दे आर यूजिंग रिलीजन, रिलीजन के नाम पर, मुसलमान के नाम पर मुसलमान को बदनाम कर रहे हैं, गाली दे रहे हैं। इस्लाम कभी भी नहीं बोलता है कि तुम किसी को मारो, तुम किसी को, इवन इस्लाम क्या, कोई भी रिलीजन, मैंने हिंदुइज्म, हिंदू लोगों के साथ भी मैं बहुत ज़्यादा रही हूँ, इवन मेरा पूरा लाइफ भी ही जो बोलो फ्रॉम सिंस माई चाइल्डहुड आई हैव स्पेंड माई लाइफ विद हिंदुइज्म, हिंदू लोगों के साथ प्लस बंगाली के साथ, दे आर टू गुड। आई जस्ट शेयर माई एक्सपीरियंस कि जब मैं रोज़ा रखा करती थी तो जब स्कूल में जब मैं पढ़ाती थी रोज़ा रखा करती थी तो जो मेरे कलीग्स होते थे दो दे आर नॉन मुस्लिम, दे वॉज नॉट ईटिंग, दे वॉज नॉट ड्रिंकिंग, वो पानी तक नहीं पीते थे कि जो है ये बच्ची रोज़ा है तो मैं कैसे करके पाई। सो वाई दे वॉज डूइंग इन ऑर्डर टू गिव रिस्पेक्ट, उसको किसी के रिलीजन को रिस्पेक्ट देने के लिए। तो दैट इज़ रिलीजन, मतलब दैट इज़ कल्चर, ये हमारा कल्चर है, ये हमारा रिलीजन है कि हमारी हरकतों हम कुछ ऐसा ना करें कि सामने वाले को दुख हो जाए। तो ये रिलीजन सिखाता है, रिलीजन कभी नहीं सिखाता है कि तुम किसी का रेप कर लो, रिलीजन कभी नहीं बोलेगा कि तुम किसी को जो है गलत, किसी को परेशान करो, किसी को मार दो। इस्लाम कहता है कि अगर तुम एक बिल्डिंग में रह रहे हो, ठीक है, अगर तुम बिल्डिंग में रह रहे हो, तुमने खाना खाया और तुम्हारा पड़ोसी भूखा है, पड़ोसी का है, सिर्फ ये नहीं बोला है कि वो हिंदू हो मुसलमान हो सिख, किसी भी रिलीजन का हो, किसी भी कास्ट का, तुमने अगर खाना खा लिया और अगर तुम्हारा पड़ोसी भूखा है तो वो खाना तुम्हारे ऊपर हराम हो जाएगा। हराम का मतलब होता है कि वो खाना तुम्हारे लिए जायज़ नहीं है। तुम्हारा अगर तुम, इट्स योर ड्यूटी, तुम्हें को मैंने इस दुनिया में पैदा किया है तो इट्स योर ड्यूटी कि कोई भूखा नहीं रहे। तुम अगर खाओ, अगर तुम खाना बनाते हो तो इतना खाना बनाओ कि जो है कम से कम एक आदमी को तुम दे सको, एक आदमी को तुम खिला सको। तो दैट इज़ रिलीजन। तो यही बोल रहे हैं, मतलब एलियट बताने की कोशिश कर रहे हैं कि ये जो 20th century है उसमें जो ह्यूमैनिटी है, इट हैज़ लॉस्ट समवेयर, ह्यूमैनिटी लॉस्ट हो गई है, और जिसके पास पावर आती है वही सोचता है कि जो है हम क्या करें, अपना भला सोचे, ना कि दूसरों के बारे में नहीं सोचते, मेरे मतलब मेरा फ़ायदा होने से भले ही किसी का नुकसान हो जाए उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये इकारस किससे यही बताया, मिथ से यही बताने की कोशिश की है कि वन शुड नो हर लिमिट्स, अपनी लिमिट्स पता होनी चाहिए कि हमें किस हद तक जाना है। तो ये इस वजह से जो है इकारस मिथ के जरिए जो है ही वॉन्ट्स टू से दैट वी शुड, वन शुड नॉट क्रॉस हिज लिमिट्स। दूसरा जो है हैसियंट गर्ल, हैसियंट गर्ल जो है ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट, ये एक्चुअली ये लड़का है, ये लड़की नहीं है, ये हैसियंट गर्ल जो है ये लड़का है। तो ये मतलब इसको जो है मतलब जो गॉड जीसस क्राइस्ट रहते हैं वो इससे प्यार करते हैं, ठीक है। लेकिन एक और गॉड रहते हैं जिसका नाम जाफर रहता है, जो गॉड ऑफ वेस्टर्न है, वो भी क्या करता है, इसी लड़के से प्यार करता है, मतलब जो हैसिंथ गर्ल है उससे प्यार, यानी कि हैसिंथ एक लड़का है जिसको गर्ल बोला जा रहा है, और उससे क्या करते हैं, जीसस क्राइस्ट भी प्यार करते हैं और जाफर भी प्यार करते हैं। जब जाफर जो है उसको देखता है कि जो है मतलब जीसस क्राइस्ट उससे प्यार कर रहा है तो उसको क्या होता है, जलन होती है, और वो क्या करता है, उसको सोचता है कि जब ये मेरी नहीं हो सकी तो उसकी भी नहीं हो सकी कि इसको मैं मार दूँ, मतलब तू मेरी नहीं तो तू किसी और की भी नहीं। तो एक दिन जो है जीसस क्राइस्ट जो है वो हैसिंथ गर्ल के साथ जो है वो खेलते रहते हैं, तो ये जाफर जो है वो क्या करता है, आता है और खेलते खेलते क्या करता है, इसको मार देता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है एलियट ने ये कंस्ट्रक्ट करने की कोशिश की है कि किस तरीके से जो लव है, मतलब जो लस्ट है, वो क्या कर गया है, सरपास कर गया है, लव को क्या कर गया है, उसने सरपास कर दिया। और ये भी बताने की कोशिश की, इट एक्सप्रेसेस दैट लस्ट हैज सरपासेस द लव एंड जेलसी इज द मेन रीजन ऑफ इट, कहता है कि कोई भी मतलब किसी भी चीज़ के लिए जलन एक बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है, बुराई के लिए जलन एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। हम मतलब पहले हमको किसी से जलन होती है और हम फिर क्या करते हैं, उसको मार देते हैं या फिर उसको नुकसान पहुंचा देते हैं। तो ये क्या है, मतलब एक ये ईविल है जो कि जनरेट करता है दूसरे ईविल के लिए, ठीक है। तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए, और ये बोल रहा है कि जो लव है वो कहीं ना कहीं खो गया। ये चीज़ मैंने लास्ट में भी बताया था कि जो अर्लियर टाइम था वहाँ पे जो है लव बहुत ही ऊपर था, लस्ट नीचे था, लस्ट का इम्पोर्टेंस नहीं था। सो जो जो लवर और बिलवर जो थे उनके अंदर जो, जैसे तुम इसको देखोगे
जो बोलता है कि जो है जो लवर और बिलवर जो है वो उसको कंपेयर किया है किसे, कंपास से कंपेयर किया है। तो यहाँ पे तुम देखो ये जो टू लेग्स ऑफ कंपास है वो क्या है, टू बॉडीज हैं, भले ही वो अलग है लेकिन जुड़े किससे है, एक ऊपर का जो पॉइंटर होता है उससे जुड़े होते हैं। वो जो वो पॉइंटर क्या है, वो सोल है, वो मतलब जो सोलली एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। लेकिन यहाँ पर क्या है, यहाँ पर फिजिकल अट्रैक्शन की मॉडर्न टाइम में जो है फिजिकल अट्रैक्शन की बात होने लगी है और लोग जो है किसी से फिजिकली अट्रैक्ट होना चाहते हैं, किसी के साथ फिजिकल रिलेशन बनाना चाहते हैं, रादर देन दे डोंट वॉन्ट टू सेलिब्रेट द इमोशनल फीलिंग, दे डोंट वॉन्ट टू सेलिब्रेट, सोल का सेलिब्रेशन नहीं हो रहा है यहाँ पे, फिजिकल नीड का सेलिब्रेशन हो रहा है। ठीक है, तो ये है असिंक गर्ल, तुम लोगों को समझ में आ गया, यहाँ तक सब क्लियर है सबको? चलो लास्ट, अब खत्म हो गया हमारा। एक लास्ट में इसमें जो है एक लाइन आई है, डा डा डा, तीन बार डा बोला गया, डा डा डा। ये जो डा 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 है ये लिया गया है उपनिषद से। ठीक है, पहले डा का मतलब होता है दाता, उसके बाद दूसरे डा का मतलब होता है दम्यता, और तीसरे वाले डा का मतलब होता है दयाधम। दाता दैट इज ऑल्सो द नेम ऑफ गॉड, तुम लोग जानते हो दाता मतलब हमारे यहाँ जो है मुस्लिम्स में जो है दाता गॉड को बोलते हैं, मतलब अल्लाह का एक नाम है दाता। तो दाता का मतलब क्या होता है, डिनोट, टू डिनोट, ठीक है, और टू गिव, टू गिव और टू इंजॉय टुगेदर, मतलब दाता क्या होता है, जो देने वाला होता है, जो देता है लोगों को और चीज़ों को क्या करता है, इंजॉय करता है, टुगेदरनेस मतलब बांटने वाला, देने वाला, दैट इज यूज फॉर गॉड। ओके, दम्यता, टू हैव पिटी एंड हैव इमोशन टू ईच अदर, क्या करना, किसी के ऊपर अगर कुछ बुरा हो रहा है हम कुछ नहीं कर सकते तो एटलीस्ट वी हैव टू दुखी होना, उसकी मदद करना, ठीक है, उसको इमोशनली हेल्प करना जो भी हो सके, दैट उसको उसके लिए करना, दैट इज कॉल्ड दम्यता। और उसके बाद क्या है, दयाधम, दैट इज ऑल्सो अ पार्ट ऑफ दिस टर्म इज ऑल्सो टेकन फ्रॉम उपनिषद। दमन का मतलब क्या होता है, कंट्रोल, ठीक है, कंट्रोल करना किस चीज़ पे, अपने डिजायर्स पे, कैसे डिजायर्स, मतलब अगर हम किसी को कुछ देख रहे हैं हमें अच्छा लगा तो उसको हमें प्रेस करना, ना कि उसके लिए जलन हो जाए। अगर मेरा कोई दोस्त है, अगर कोई दोस्त है मेरा और वो जो है सो उसका हो गया और मेरा नहीं हुआ, तो हमें खुश होना चाहिए कि अल्लाह ने जो है उसको ये चीज़ बख्शी और अल्लाह मुझे भी बख्शे, मुझे भी मुबारक करे, ना कि हम उससे जलन करें और उससे ईर्ष्या करके उसके बारे में सोचें कि उसका हो गया अब हम उसको मार देंगे, नहीं। तो ये दयाधम क्या होता है, दयाधम मीन्स कंट्रोल करना अपने डिज़ायर्स पे, और अगर हम अपने डिज़ायर्स पे कंट्रोल कर लेते हैं तो हम कहाँ चले जाते हैं, गॉड के लैप में चले जाते हैं। तो ये क्या है, और हम जब गॉड के लैप में, दयाधम एक ऐसी चीज़ है जिससे हम क्या कर सकते हैं, स्पिरिचुअलिटी को अटेन कर सकते हैं, और स्पिरिचुअलिटी को हम कैसे अटेन कर सकते, By controlling our desire, जब हम अपने desires को control करते हैं तो हम spirituality को attain कर लेते हैं, क्योंकि जो जो seven deadly sins है ना उससे हम बच जाते हैं। Seven deadly sins क्या होते हैं, मार्लो में बताया गया है ना, मार्लो में जो डॉक्टर फॉस्टर से बोला गया seven deadly sins क्या क्या है, ग्लटन, झूठ बोलना, जलन करना, लस्ट, ठीक है। तो ये इस तरीके से सात सेवन डेडली सीन्स है जिसको बोला गया है कि मतलब ये चीजें जब हम करते हैं तो गॉड से क्या होते हैं, दूर हो जाते हैं। क्लियर हो गया सबको सारी चीजें?